اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، پروگرام آج کی بات، اور میں ہوں مظہر بخاری۔ آج کا پروگرام، ظاہر ہے آج کی بات میں آپ ہمیشہ کسی نہ کسی سیاسی ایشو پہ بات کرتے ہیں ہم مہمانوں کے ساتھ، اور آپ سب ٹیلی فون کال پہ میرے ساتھ ہوتے ہیں۔ آج کا جو پروگرام ہے یہ بہت اہم پروگرام ہے، اس لیے کہ اس کا تعلق سیاست سے بھی ہے، مذہب سے بھی ہے، دین سے بھی ہے، اور ہمارے احساسات اور ہمارے جذبات سے بھی ہے۔ اربعین اور میڈیا آج کا ٹاپک ہے۔ اربعین کیا ہے؟ بہت سارے میرے بہن بھائی جو نہیں جانتے کہ اربعین کیا ہے، آج کے پروگرام میں ہم اس ٹاپک کو اس لیے لے کے آئے ہیں کہ ایک تو ان لوگوں کو پتہ چل سکے کہ اربعین کیا ہے، اربعین کہاں کہاں منایا جاتا ہے، اور یہاں سے بہت سارے لوگ جو آپ کو ملتے ہیں وہ کہتے ہیں جی کہ ہم عراق گئے ہوئے تھے، ہم کربلا گئے ہوئے تھے، اربعین پہ وہ کیوں جاتے ہیں؟ آپ سب جانتے ہیں کہ پاکستان سمیت دنیا بھر میں جس طریقے سے عاشور کا دن منایا جاتا ہے، اسی طرح ہی پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی مسلمان آباد ہیں، اہل بیت سے محبت کرنے والے آباد ہیں، امام حسین مظلوم کربلا سے عشق کرنے والے آباد ہیں، وہاں پہ امام حسین علیہ السلام کا چہلم بھی منایا جاتا ہے۔ اپنے اپنے انداز سے اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن جو شخص بھی یہ دعوے دار ہے کہ میں امام حسین علیہ السلام سے یا محمد والے محمد سے محبت کرتا ہوں، وہ اپنے طریقے سے امام حسین علیہ السلام کے دن ضرور مناتا ہے۔ اربعین جو کربلا میں منایا جاتا ہے، یہ کچھ ادوار ایسے گزرے ہیں، میں اگر ماضی بعید میں جاؤں تو بنی امیہ سے لے کے بنو عباس، اور اس کے بعد پر آنے والے بہت سے ادوار ایسے ہیں جب لوگوں پہ پابندیاں لگائی گئیں کہ کربلا میں امام حسین علیہ السلام کی زیارت پہ نہ جائے مسلمان، لیکن ہر دور میں حکمران ناکام ہوئے۔ اگر ہم ماضی قریب کی ہی بات کر لیں تو عراق میں صدر صدام حسین کے دور میں مسلمانوں، اور بالخصوص شیعہ مسلمانوں پہ یہ بالخصوص پابندی لگائی گئی کہ عاشور اور چیلم کے دوران کربلا میں یا نجف میں زیارت کے لیے مسلمان نہیں جا سکتے۔ لیکن اس کے باوجود ہمارے علماء، مومنین، مرجع، یہ اپنے طور پہ سیکرٹ طریقے سے یہ جاتے رہے، کیونکہ جو عشق دل میں وہ سمندر کی طرح ٹھاٹھے مار رہا تھا وہ لوگوں کو نہیں روک سکتا۔ امام حسین علیہ السلام کے ساتھ رشتہ ختم نہیں ہوا، جو ہی صدام کا دور ختم ہوا ایک بار پھر مومنین نے رخ کیا عراق کا، گو کے صدام کے دور کے بعد اور بھی بہت سارے خطرات لاحق تھے شیعہ مسلمانوں کو، اور ان مسلمانوں کو جو کربلا میں زیارات کے لیے جاتے ہیں، القاعدہ، اس کے بعد آئیسس۔ ابھی یہ پچھلے سال ہی عراقی گورنمنٹ نے اعلان کیا کہ ہم نے موصل سے آئیسس دہشت گردوں کو نکال دیا ہے، لیکن اس کے باوجود آپ جانتے ہیں کہ کربلا میں سوسائڈ بم اٹیک بھی ہوئے، شدید خطرات، اتنے زیادہ تھریٹس ہونے کے باوجود مسلمان مومن پوری دنیا سے جوگ در جوگ اربعین پہ آتے ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق 2014 سے لے کے 2016 تک جو اربعین کے جلوس جو مختلف مقامات سے کربلا کا رخ کرتے ہیں، ان کی تعداد جو لوگ وہاں پہ موجود تھے 14 ملین سے 20 ملین تک پہنچ گئی، اور اس سال ابھی یہ جو حال ہی میں جو لوگ واپس آئے ہیں، جو ہم نے ان کی زبانی سنا، اور جو عراقی گورنمنٹ نے فگر دیا وہ بھی 20 ملین کا فگر ہے۔ 20 ملین لوگ ایک ہی جگہ پہ اکٹھا ہونا، ایک مارچ میں اکٹھا ہونا، یہ دنیا کا سب سے بڑا اکٹھ ہے، دنیا اسلام کا سب سے بڑا اجتماع اس وقت اربعین کربلا ہے۔ لیکن کیوں؟
इतना बड़ा अकट जिसमें एक रति बराबर किसी का नुकसान नहीं होता, ट्रैफिक की रवानी रवा दवा रहती है, वहां पे रहने वाले जो इराकी जो लोग वहां पे रहते हैं उनकी जात को कोई किसी किस्म की भी तकलीफ नहीं होती। और फिर इससे बड़ा मुआवजा और क्या हो सकता है कि 20 मिलियन लोगों के खाने पीने रहने आराम का बंदोबस्त वॉलंटरी तौर पे यानी बिल्कुल फ्री किया जाता है। 20 मिलियन लोगों को खाना खिलाना, और ये वो लोग हैं जो हफ्ता 10 दिन 12 दिन वहां पे जाके काम करते हैं। इतने लोगों को सिक्योरिटी फ्राहम करना और फिर उन लोगों की जिस तरीके से देखभाल की जाती है, इस पे आज हम गुफ्तगू करेंगे। लेकिन अफसोस दर अफसोस इंटरनेशनल मीडिया हम सिहोनी ताकतों से गिला नहीं करते, लेकिन बिलखसूस वो मीडिया जो इस्लामिक ममालिक का मीडिया, उन्होंने भी आंखें बंद की हुई हैं। मुसलमानों का कोई नेगेटिव पहलू आए छोटे से छोटा भी तो हम पूरी दुनिया में उसको फैला देते हैं, लेकिन एक इतना बड़ा मुसलमानों का इकट्ठ जिसमें तमाम मसाले के लोग मौजूद होते हैं, इवन क्रिश्चियन हिंदू कम्युनिटी के लोग सिख कम्युनिटी के लोग वहां पे होते हैं, दुनिया को नहीं दिखाया जाता कि मुसलमान कितने पुरमन है, मुसलमान कितने मोहब्बत करने वाले हैं, मुसलमान मोहम्मद व आले मोहम्मद से कितना प्यार करते हैं। कौन है इसके पीछे, क्यों ये सब कुछ इग्नोर किया जा रहा है, यही आज हमारा मौजू है। इस पे अगर आप अपनी राय देना चाहें तो आप शामिल हो सकते हैं आज के इस प्रोग्राम में। मेरे दोस्त भाई हाल ही में वापस आए हैं इराक से, अरबाइन में ये पहला इनका तजर्बा था, इस दफ़ा गए हैं, अल्लाह ताला इनकी तौफीकात में इजाफा करे और ये हर साल जाएं। मैं भी ये शर्फ हासिल कर चुका हूँ, मैं ये सआदत हासिल कर चुका हूँ, लेकिन आज हम ये चूंकि अभी वापस आए हैं तो इनके जो वहाँ पे एक्सपीरियंस से गुजरे हैं इनसे भी हम पूछेंगे। जनाब सैयद ज़हीर शराजी साहब मेरे साथ तशरीफ रखते हैं, आपने बहुत शुक्रिया और माशाल्लाह आप वापस आए हैं जी। एक मैं समझता हूँ कि एक ऐसा सफ़र जो ज़िंदगी में आप कभी भी फरामोश नहीं कर सकते। पहली तो मुझे सिर्फ फीलिंग चाहिए आपकी कि जब आप वहाँ पे गए हैं फीलिंग क्या थी। बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, और बहुत शुक्रिया बुखारी साहब। सबसे पहले हम्द है उस खुदा की, एक फरमान भी है कि खुदा जिसको जिस पे रहम करना चाहे उसके दिल में ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का शौक भी डाल देता है और फिर उसे ज़ायर हुसैन भी बना देता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं यहाँ से शुरू करूँगा आपके उस सवाल पे आने से पहले कि यकायक जब मैं 10 मुहर्रम को यहाँ पे मैनचेस्टर में हम लोग शब्बेदारी करते हुए और रोज़े आशूर भी, फ़कत एक ही ख्वाहिश थी, एक ही दुआ थी दिल में, जहाँ पर उनका एक गम था वहाँ पे ये भी दुआ थी कि या अल्लाह हमें ज़ाहिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बनने की तौफीक दे दे। गो यहाँ पे आप फरमान पढ़ना शुरू कर दें तो एक लंबी फहरिस्त है, तो आप यकीन करें कि हम लोग कोई प्रोग्राम नहीं था, प्लान ही नहीं था कि हम लोग इस साल जा सकते हैं, या कोई हालात इस किस्म के नहीं थे। यकायक मुझे मेरी छोटी बहन फ़ोन करती है कि आप और मैं इस साल इंशाल्लाह अरबाइन पे जा रहे हैं और आपकी मैंने पासपोर्ट की कॉपी ले ली है, आपकी टिकट प्रिंट हो चुकी है और इस डेट को हमने ट्रैवल करना है। मेक श्योर कि आप अपनी सारी चीज़ें जो है ना वो अरेंज कर लें, जो भी आपके प्लान हैं उनको आप रीशेड्यूल कर लें। तो ये मेरे लिए एक अलार्मिंग पॉइंट था कि मैं जिसको मतलब दूर दूर तक ये नज़र नहीं आ रहा था कि मैं इन दिनों में मेरी वो जो दुआ मैंने मांगी थी वो इतनी जल्दी मुस्तजाब हो जाएगी। फीलिंग्स की जब आपने बात की तो जब हम लोग यहाँ से चले हैं तो रास्ता कठिन था, ये आपको पता है कि जितनी भी जो मौला के ज़ाहिर होते हैं उनके रास्ते में रुकावटें आती हैं और वो रुकावटें उनके लिए बायस सवाब हैं, बायस तकलीफ़ नहीं है। वो जो फीलिंग्स थी ना वो उनको अल्फाज देना मुमकिन नहीं है। ये वो स्पिरिचुअल फीलिंग्स हैं
कि जो इंसान या तो महसूस कर सकता है या फिर अपने खुदा तक वो जो है ना, वो खुदा का, मौला का और ये इंसान का एक ऐसा मामला बन जाता है कि जिसको इंसान ना तो कभी फरामोश कर सकता है और ना उन फीलिंग्स को कभी भूल पाता है। एक सफ़र इश्क था, एक सफ़र जुनून था जो यहाँ से शुरू हुआ और वो जो हम अपनी सारी ज़िंदगी लब्बैक या हुसैन की सदाएं देते रहे, तो इस सफ़र इश्क ने वो इब्तदा, वो जो ख्वाब था ना उसकी ताबीर थी। दिल में ये था कि कौन सा लम्हा आएगा, कब ये सफ़र की जितनी वो जितना भी सफ़र है ये कब तक इसकी तनाबें जो हैं वो कम होंगी, कब ये ख़त्म होगा, कब मौला मुत्तकियान को हम जाके सलाम करेंगे, उस शेर खुदा को सलाम करेंगे कि जिसने बादस रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कायनात का हादी होने का हक अदा किया और उसके आगे फिर उनकी औलाद खुद इमाम मज़लूम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। वो एक बस बता नहीं सकता मैं अल्फाज में उस तरीके से क्या बयान करूँ कि बस एक इंतज़ार था कब ये सफ़र ख़त्म होगा और कब हम वहाँ उनकी बारगाह में जो है ना वो सजदा रेस। बगदाद एयरपोर्ट से जब आप हम लोग बगदाद एयरपोर्ट से उतरे तो हम चूँकि एक काफ़िले के साथ गए थे, तो जब आप काफ़िले के साथ जाते हैं तो फिर आप थोड़े बाउंड भी होते हैं कि वो स्केजुल उनका होता है और जो कि बड़ा थोड़ा टाइट भी होता है। यहाँ से हम लोग जब सफ़र करके गए तो वो बगदाद से हमें डायरेक्ट काजमैन ले गए जहाँ पे इमाम मूसा काज़म अलैहिस्सलाम की हमने पहली सबसे पहली जो ज़्यारत की हमने वो इमाम मूसा काज़म अलैहिस्सलाम की हमने और उनके साथ इमाम जवाद अलैहिस्सलाम। तो वहाँ से जब हमने ज़्यारत की तो सेम डे शाम को हम लोग पहुँचे नजफ और नजफ़ का जो रास्ता नॉर्मली बगदाद से काजमैन से तकरीबन 3 घंटे का है वो हमें तय करने में लग गए कोई 8 से 9 घंटे। इतना रश था अरबाइन का। और मैं एक यहाँ पे आपकी वो तसहीह कर दूँ कि इराकी मीडिया ने इस दफ़ा जो तादाद ज़ायरीन की दी है वो 45 से 50 मिलियन दी है। ठीक है। और ये जो तादाद है ये हम लोग चूँकि ख़ुद भी मीडिया से रिलेटेड नहीं, असल में जो फिगर मैंने आपको बताया ना कि ये वो लोग हैं जो ट्रैवल करते हैं, जो उनके पास डॉक्यूमेंटेशन जिनकी आती है, जो लोकल लोग हैं या जो लोग बाई रोड जाते हैं वो मतलब इराकी खुद वो उनके मतलब उसका वो फिगर कर ही नहीं सकते। खुद एक जमे गफीर उनका अपना होता है जी इराकी आवाम का। लेकिन जो उनकी टीवी ने 21 सफर को जो फिगर्स दिए ना, हम लोग इंतजार कर रहे थे कि नॉर्मली अरबाइन वाले दिन वो अनाउंस कर देते हैं कि इतनी एंट्री हो चुकी है हमारे पास, लेकिन जो 21 और 22 की दरमियानी रात फिर उन्होंने ये अनाउंस किया कि 45 मिलियन से ऊपर ऊपर लोग थे। तो 45 मिलियन 4.5 करोड़ बनता है। आप सिर्फ ये, हम जब वहाँ पे पहुँचे ना तो हमारे लिए साथ ये भी एक अचंबा था कि इतने ज़्यादा लोग एक जगह। हम देखते हैं कि 20 से 30 लाख की गैदरिंग होती है तो वहाँ पर क्या कितने लोग हर साल मरते हैं और क्या उनका इंतज़ाम होता है, हालांकि दे मतलब वो अपने आप को क्लेम करते हैं कि उनके पास सारे रिसोर्स भी मौजूद हैं और ये लोग जिनके पास सोर्सेज भी कम हैं उसके बावजूद जो इनका हाल होता है वो इन वेरी वेल ऑर्गेनाइज्ड। हर बंदा जब हम मौला अली अलैहिस्सलाम के सलाम करके और उनकी ज़ियारत करके, अच्छा यहाँ पे भी एक मज़े की बात बताऊँ आपको कि खुद जब आप मौला के हरम में जाते हैं, मौला अली अलैहिस्सलाम के हरम में, तो उनके हरम में एंट्री इतनी आसान नहीं है। मैं उस एंट्री की बात नहीं कर रहा जो सिर्फ रास्ता दाखिल होता है, इंसान की टांगें कांपने लग पड़ती हैं कि आप शेर खुदा के पास आ गए। वो जो खुद मौला की उस जरी की या उस वो जो फीलिंग्स हैं, वो जो हैबत है ना, हैबत ही कहूँगा, वो जो हैबत है ना, प्यार मोहब्बत इश्क वो अपनी जगह पर मौजूद है, लेकिन वो जो पहली हैबत है ना वो आप बयान नहीं कर सकते। और इतनी वो खूबसूरत फीलिंग्स होती हैं जहाँ पर एक साइड पर आपको आज़ादारी के वो आयाम होते हैं, आप हालत गम में होते हैं, पुरसा दे रहे होते हैं खुद इमाम को, उनका उनकी औलाद का, वहाँ पे ही आप जो है वो साथ साथ वो जो स्पिरिचुअलिटी है ना उसको अगर आप महसूस करना चाहें, वो जो एक सांस लेना ना आपका, वो सांस आपने ज़िंदगी में कभी नहीं लिया होगा। और बिलीव में मैं जब जिस जिस जरिए में गया हूँ ना, मैंने डीप ब्रीथ्स ली अपने अंदर उसको महफूज करने को। मैंने खुद ऑब्जर्व किया इस चीज़ को कि बहुत सारे लोगों को तो मैंने दाड़े मार कर रोता हुआ देखा, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग थे कि मतलब कि बगदाद एयरपोर्ट से लेकर नजफ तक उनके जज्बात जो थे वो मैं शायद बयान नहीं कर सकता, लेकिन जब वो मौला की जरी पे पहुंचे तो मैंने उन लोगों को पत्थर बने देखा है। ऐसे
कि उनको समझ आई थी कि हम मतलब कि वो यकीन करने की कोशिश कर रहे थे कि क्या हम वाकई मौला के सामने पहुंच गए। अभी बात ठीक है, बात ठीक है। उसकी रीजन ये है कि इंसान सारी जिंदगी, वही तो मैं कह रहा हूँ, सारी जिंदगी हम मजालिस में या अली करते हैं, नारे लगाते हैं, हमारा इश्क है हमारे अंदर, हमारी ये शरग हयात है आज़ादारी, और ये हमारी मजालिस और हमारा इश्क अहले बैत जो है, इसके अलावा हमारी हमारे ना तो दीन की तकमील है ना हमारी ज़िंदगी कामिल हो सकती है। तो जब इंसान वहाँ पे पहुँचता है तो वो जो यकायक वो कैफियत होती है ना, वो यकीन वाली, वो इंसान कुछ देर तक तजब्ज़ुब का शिकार रहता है कि वाकई ये कहीं ख्वाब तो नहीं है। कितने दिन रुके आप? हम लोग नजफ़ आश्रम में तो हम 2 दिन रुके थे, और फिर हमारे जो ज़्यादा स्टे था वो करबला में था। अच्छा, उसके बाद फिर आपका सफ़र शुरू होता है? फिर हम वहाँ से निकले 2 दिन के बाद करबला के लिए। तो कुछ लोग हम लोग वो कूफा की ज़ियारत की, करबला से नजफ में रहते हुए हमने पहले कूफा की ज़ियारत की। जब मस्जिद कूफा में गए तो वहाँ पे एक खूबसूरत मंजर देखा जो मुझे पहले पता नहीं था। एक तो वो बाब देखा जिसमें वो एक अजदहा जो मौला के पास जिन अजदहा की शक्ल में आया था, तो वो बाब उन्होंने उसका नाम भी ख़त्म करने की बड़ी कोशिश की, लेकिन स्टिल वो वहाँ पर मौजूद है। और मौला का वो जगह देखी जहाँ मौला बैठ के फैसले किया करते थे, और उसी मस्जिद कूफा में जो मेहराब है वो आज तक, जो जहाँ पे मौला को ज़रबत लगी वो आज तक मौजूद है। उसी मस्जिद कूफा में जब वो मौला से पूछा गया कि ये टाइम कैसे जोर और असर का, और एक उन्होंने फिर वो एक लगाया, क्या उसे कहेंगे, एक मीनार सा बनाया कि उसको आप चेक कर लें, उससे अंदाज़ा कर लिया करें, एक वो था। और एक तूफ़ाने नूह अलैहिस्सलाम जब आया था तो वो जो चश्मा जहाँ से पानी निकला था ना, वो मस्जिद कूफा के अंदर मौजूद है, जिसको अब उन्होंने वुज़ू खाने में चेंज कर दिया, अब वहाँ पर वो पानी तो मौजूद नहीं है, लेकिन वो जो चश्मा था ना वो जगह वहाँ पर मौजूद है। फिर वहाँ पर आमाल हैं जो मस्जिद कूफा के और मस्जिद सहला के जो आमाल हैं वो कम नहीं है, क्योंकि काफ़ी सारे अम्बिया के मसल्ले हैं वहाँ पर, काफ़ी सारे अम्बिया ने वहाँ पर इबादत किया, के खुद मासूमीन अलैहिस्सलाम के मुसल्ले, इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का, इमाम ज़ैनुल आबिदीन का, इमाम अली अलैहिस्सलाम का, तो जितनी नमाज़ें हैं फिर आपको वो वहाँ पे अदा करनी होती हैं। और ये मस्जिद कूफा उन मकामात में से एक मकाम है जहाँ पे आपकी जो नमाज है ना ज़ोहरैन की, जहाँ पे आपकी कसर नमाज होती है, वहाँ पर आपको पूरी पढ़ सकते हैं, ये उन मकामात में से एक मकाम है। तो एक वो आमाल थे मस्जिद कूफा के। फिर जनाब मुस्लिम इब्ने अकील, हानी इब्ने उरवा, उनके भी मस्जिद के बिल्कुल मुलहिक। फिर उसी मस्जिद से आप निकलेंगे तो मौला अली इस्लाम का घर जो है वो पीछे मौजूद है, पगडंडी अभी तक मौजूद है, मौजूद है, वो उन्होंने बंद कर दिए इस वक्त। हाँ जी, मतलब वो उन्होंने बाहर से दरवाजा जो एक निशानी, अमूमी निशानियों में से एक रवायत में से भी मिलता है कि वो जो मस्जिद कूफा की दीवार जब उसमें दरार आ जाए तो समझें कि इमाम के ज़हूर के वो निशानियों में से एक निशानी वो भी है। ज़ईफ़ रवायात चाहे, कुछ अमूमी हैं कुछ खसूसी निशानियाँ हैं, तो वो जब वो देखी पहले मस्जिद कूफा में जाते ही वो उस दीवार पे नज़र पड़ी और जिसमें वो दरार आई हुई थी। तो वो जो मतलब आप गाय बगाए ना, मतलब अगर आपको करबला की सारी ज़ियारत कर, इराक़ की सारी ज़ियारत करनी, तो एटलीस्ट यू नीड 6 मंथ्स, कि वहाँ पर इतनी ज़्यादा ज़ियारत हैं, इतने ज़्यादा अम्बिया अल्लाह हैं, फिर आयमा हैं, फिर उनकी औलाद है, अगर आप चले जाएं तो वहाँ पे तो मतलब है कि आप ये नबी अल्लाह हूद, नबी अल्लाह साले, वो उनकी जो वहाँ पे आप जहाँ जहाँ जाएंगे ना, अगर आप उस चीज़ को जहन में लेके जा रहे हैं कि हमने यहाँ से कुछ लेके उठना है, ठीक है। अरबैन वाक पे हम आते हैं जी, क्योंकि लोगों को सिर्फ यही बताया गया जी कि अरबैन वाक, अरबैन वाक क्या है? अरबैन वाक आज से कुछ साल पहले, कुछ सदियाँ पहले, अब मैं चूंकि नाम ये सारे रास्ते याद करता रहे लेकिन एंड टाइम ये उनका नाम मुझे भूल गया, एक आयतुल्ला थे, उन्होंने ये शुरू की थी नजफ से करबला पैदल जाना। इसके पीछे एक लॉजिक ये भी थी कि कहते हैं कि जो ज़ाहिर इमाम होता है उसके कदम कदम पे नेकियां लिखी जाती हैं, तो एक तो ये भी इसकी थ्योरी बड़ी ज़बरदस्त है माशाल्लाह, कि अगर आप वो आप जो 70 से 80 किलोमीटर का फासला है, अगर वो आप वॉक करके, ये 70 से 80 किलोमीटर नजफ से बनता है, अगर आप बसरा से, नजफ की 500 किलोमीटर तो नजफ की, वो बहुत से लोग बसरा से जाते हैं, उसकी बात करता हूँ, कुछ लोग ईरान के बॉर्डर से पैदल आए होते हैं,
कुछ बसरा से आ रहे होते हैं, कुछ सामरा से आ रहे होते हैं, जहां पे हमें जाते हुए 6-6 घंटे लगते जी हैं, हाँ मतलब करबला से, तो वो लोग आते हैं। मैं तो इस रास्ते की बात कर रहा हूँ जिस रास्ते की हम एनी शायद हैं। अच्छा, उसमें क्या हुआ कि जब हमने उसको स्टार्ट किया, बड़ा ज़बरदस्त उन्होंने काम किया जी। उनकी जो मेन जीटी रोड कह लें, जो उनका मेन डुअल कैरेज वे है, उसके साथ उन्होंने एक स्पेशल रोड बनाई है ज़ायरीन के लिए, जो उसके साथ फिर पोल नंबर्स दिए गए हैं। हर 50 फुट के ऊपर एक पोल है, उसके ऊपर नंबर लिखा है कि आप जब नजफ से निकलते हैं तो वो पोल नंबर क्या है, और 1550 या 1500 कुछ जो पोल नंबर है वो मौला गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम के बिल्कुल जो उनका मेन दरवाज़ा और वो पोल जो है वो आमने सामने है। ये ज़ायरीन की उन्होंने गाइडेंस के लिए, ताकि कोई ज़ायर जो है वो भटके नहीं, तो उन्होंने उसको पोल नंबर दिए हैं। वो जो सड़क है उन्होंने बनाई स्पेशल वॉक के लिए, वो बड़ी ज़बरदस्त, उसके दोनों अतराफ पे उन्होंने मौकब बनाए हैं। मौकब होटल को भी कहते हैं, वो खैमागाह की शक्ल में भी होता है जी। ये इश्क का जो सफ़र था ना, ये जो इश्क है ये आपको कहीं नहीं देखने को मिलेगा। आप ये देखें कि वो लोग जो चोरियां करते थे, जो डाके डालते थे, जो लोग लूट खसूट का ट्राइब्स थे ना, अगर माजी में जाएं तो हर चीज़ हर वो काम करते थे, आज वहाँ पे किस किस्म का, मतलब दुनिया को एक मैसेज दिया जा रहा है, एक टोटली चेंज एनवायरनमेंट मिलेगा आपको जब से ये अरबाइन का ये सफ़र स्टार्ट हुआ। ये जो आयतुल्ला जिन्होंने स्टार्ट किया था, पहले करते रहे, खुद तालिब इल्म साथ उनके आते रहे, फिर ये रुक गया, फिर ये दोबारा शुरू हुआ, और ये सदाम दौर के बाद, तो इसमें माशाल्लाह आप ये देखें कि जितने भी ज़ाहिर जाते हैं, मैंने वो बच्चियाँ देखी हैं। यहाँ से हमारे पास एक बच्चा गया था जो थोड़ा मेंटली पैरालाइज था, लेकिन उस बच्चे का जुनून ये था कि उसके वो कहते रह गए उसकी दादी और उसके जो पेरेंट्स हैं कि तुम आ जाओ हमारे साथ, मतलब कुछ लोग ऐसे थे कि जो वॉक नहीं कर सकते थे, तो डायरेक्ट नजफ से चले जाते हैं करबला मौला होटल में, और बाकी जो वॉक करना चाहें वो करते हैं। उस बच्चे ने, छोटा बच्चा था, कितना 5-6 साल का होगा, कहना नहीं मैं वॉक ही करूँगा, उस बच्चे ने वॉक किए। और जब वो वहाँ पर पहुँचा तो मैंने उसके तासुरात लिए कि तुम्हारे तासुरात क्या थे, तो उसने कहा गुड। वो मुझे पहले से भी फ्रेश नजर आया जब वो नजफ से निकला था। ये कमाल की बात है ना, लोग व्हीलचेयर पे अपने माजूरों को लेके निकल रहे हैं, लोग अपने लोगों को लेके जो है वो जो बूढ़े हैं जो नहीं चल सकते उनको व्हीलचेयर पे, कईयों ने अपने कंधों पे वो लेके, तो ये सफर जारी रहेगा जी। बहुत सारी बातें करनी है ज़हीर इशराजी साहब से, और कुछ और लोग भी मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे होंगे, लेकिन एक छोटे से वक्फे के बाद। वेलकम बैक जी प्रोग्राम आज की बात और गुफ्तगू आप सुन रहे हैं मेरे दोस्त भाई सैयद ज़हीर शराजी। टॉपिक आज का है अरबाइन इन करबला और इंटरनेशनल मीडिया का किरदार। वाक पे हम बात कर रहे थे जी, नजफ से आपकी वाक शुरू हुए तो होती है करबला की तरफ। जो मतलब फुटेज लोग देखते हैं, कुछ लोग तो ये समझते हैं कि यार ये बड़ा कुछ मतलब कि बड़ा जुल्म है कि छोटे छोटे बच्चे जो हैं वाक कर रहे हैं, और फिर माएँ जो हैं इतना लंबा सफर कर रही है, प्राम बच्चे प्राम में बैठे हुए, अपना बैग भी साथ उठाया हुआ है। इस आपको वो क्या है कि शेर नहीं था कि इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारे कि हमारे हैं हुसैन। मैंने ऐसे ऐसे लोग वहाँ पे देखे उस वॉक में, जैसे मैं मिसाल दे रहा था कि बच्चा है, मेंटली उसकी माँ उसको लेके गई थी इस नीयत से कि मौला खाल के कायनात मौला के तुफैल इस बच्चे को शिफाए कामला देंगे, और वहाँ से शिफा मिलती भी है। ये तो हमारा ईमान है कि वो बाबे शिफा है, और ख़ुद बाबुल हवाज हस्तियाँ उस धरती पे मौजूद हैं। ऐसे बच्चे वॉक कर रहे हैं, मैं आपको बता रहा हूँ कि जब नजफ से निकले उससे फ्रेश मैंने उस बच्चे को वहाँ पे पाया जब वो करबला पहुँचा होटल में, हम लोग सेम काफिले में से, तो एक ही होटल में हम लोग स्टे किया था। जब हमने वॉक शुरू की तो बड़े वो जो मनाजर थे ना, जो हम टीवियों पे देखते थे, जो मीडिया में रिपोर्ट कर रहा होता था,
वो चीज़ें जहन में मौजूद थी समहाओ कि ये हमने लेके चलना है, लेकिन जब इंसान ख़ुद उसको उस तजर्बे से गुजर रहा होता है ना, तो वो जो फीलिंग्स होती हैं, एक आपको पूरी दुनिया से आपका हर वो बिछड़ा हुआ रिश्ता वहाँ पे ज़रूर मिल जाएगा जिसको आप कभी ज़िंदगी में आपने सोचा भी नहीं होगा कि उससे मुलाकात होगी या नहीं होगी। इतना जमे गफीर लोग कैनेडा से लेके ऑस्ट्रेलिया तक, पाकिस्तान से लेके और दुनिया के, वो इवन नाइजेरिया के लोग हमने, और ये सूडान साइड और ये जो हमारे ये अफ्रीका के ये लोग हैं, लारिनियन तक, मडगास्कर तक लोग जो हैं वो उस वॉक में मौजूद थे। कोई ऐसी ऐसी कम्युनिटी नहीं होगी, कोई ऐसा मुल्क नहीं होगा जिसका नुमाइंदा इस वॉक में नहीं होगा। फिर इस सारी वॉक को इस दफ़ा यहाँ का जो लोकल जरीदा है, यहाँ की रिपोर्टर गई हुई थी, इंग्लिश टीवी की रिपोर्टर गई हुई थी, उसने खसूसी परमिशन ली, फर्स्ट टाइम ये हुआ कि हरम के अंदर फिर वो गई, और जो उसने मनाजर देखे वो आजकल वो वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है, और जो उसने अपनी ज़ुबानी बयान किया वो शी वॉज सरप्राइज्ड, वो बिल्कुल बयान नहीं कर सकती थी, और वो अरबाइन की रात थी और वो ज़ारो गदार रो रही थी। उसकी वो जो वीडियो फुटेज इस वक्त मौजूद है, आप लोग सोशल मीडिया पे उसको देख सकते हैं, तो उसमें वो आपको रोते हुए नज़र आएगी। ठीक है, ये वो फीलिंग्स हैं। मतलब जब हमने वहाँ से शुरू की, पहला जो मुझे चीज़ नज़र आई, हर बंदा दोनों साइड पे, एक तो वो सड़क है, दोनों साइड पे आपके मौकब लगे हैं, एक वो कंस्ट्रक्टेड मौकब थे, मतलब रहने की जगह हुसैनिया बनाए हैं लोगों ने या वो, और एक जो है वो आपको कैंप लगाए हुए हैं, उसके अंदर बाकायदा जनाब कालीनें बिछी हुई हैं, कंबल पड़े हुए हैं, सराहने पड़े हुए हैं, और साथ जो गवर्नमेंट ने जो इंतज़ाम किया था अदर एंड, वो बड़ा ज़बरदस्त था कि आपको हर तकरीबन 100 मीटर के ऊपर वो जो मोबाइल टॉयलेट्स हैं वो भी मौजूद हैं, और इतने सारे मॉब के दरमियान ये जो इतना मतलब जा रहा था कारवाने इश्क और सफ़र इश्क, ये जो लोग हमारे जा रहे थे, इनमें एक चीज़ भी आपको वहाँ पे कोई मैली नहीं मिलेगी, गंदी नहीं मिलेगी, इतना उन्होंने सफाई का बेहतरीन इंतज़ाम किया हुआ था दोनों साइड्स पे। मतलब आप जवार जा रहे हैं, बीच में साथ साथ लोग जो उनकी जो लोकल बल्दी है वो सफाई का काम भी कर रही है, ज़बरदस्त। मतलब हर उन्होंने वो काम इस वक्त जी मेरे साथ हमारे हिदायत टीवी के सीनियर एंकर पर्सन, आप काफ़ी दफ़ा तशरीफ ले जा चुके हैं वहाँ पे, इस दफ़ा भी अरबाइन पे मौजूद थे और उनकी कवरेज भी आप हिदायत टीवी की स्क्रीन पे देखते रहे हैं। जाहिर है कि यहाँ आज हम बैठे हैं सिर्फ ये बताने के लिए कि वहाँ पे जो लोग मौजूद होते हैं, जाहिर है कि हम टीवी स्क्रीन पे बैठ के शायद वो नज़ारा नहीं कर सकते जो जज्बात वहाँ पे लोगों को होते हैं। उन जज्बात की अक्कासी करने के लिए मेरे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पे हैं आगा अली मौसवी साहब। आगा साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त दिया। जी बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। आगा साहब फरमाइएगा, आपका तो ये पहला मौका नहीं था, जही साहब से हम ले रहे हैं उनका पॉइंट ऑफ व्यू क्योंकि वो पहली दफा गए हैं और आप तो हर साल जाते हैं, बताइएगा क्या जज्बात होते हैं मोमिनीन के और मुस्लिमीन के, जहां हम देखते हैं इतना लंबा सफर, बच्चे बूढ़े बीमार, माएं अपने बच्चों को गोदी में उठा के, इंसान खुद नहीं चल सकता इतना लंबा, और लोगों के जज्बात होते क्या वहां पे? बहुत अच्छा सवाल है, और बिल्कुल देखें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उस हकीकत का नाम है कि जिसका इनकार मुमकिन नहीं है। एक ऐसी हकीकत है जिसका इनकार जो है वो किया ही नहीं जा सकता, क्योंकि इस्लाम मोहम्मदी वजूद है और हुसैनी बका है। यही वजह है कि आप किसी जायक के चेहरे पर खस्तगी के आसार नमूदार नहीं देखेंगे, और जो जो क्योंकि उनकी उनके जहन में ये चीज़ होती है, वो जो एक कदम उठा रहे हैं वो उनको सैयद शहदा की कब्र से उस फासले को कम कर रहा है, उनके बजाय इसके कि उनको थकन हो, उनके जोश और बलबले में मजीद इजाफा होता जाता है, मजीद उनकी जो है वो उमंग बढ़ती जाती अच्छा, है। अच्छा, एक चीज फरमाइएगा कर रहे हैं और वो जल्द अज जल्द जो है वो कब्र मुबारक पे पहुंच जाएंगे। मौसी साहब एक चीज फरमाइएगा कि इस साल तो हालात बहुत अच्छे थे, बहुत बेहतर थे, सिक्योरिटी के भी बड़े अच्छे इंतजाम थे, लेकिन जो पिछले 2-4 साल जब आईएसएस बड़ी वहां पे उनकी कार्रवाइयां जारी थी, बहुत ज्यादा थ्रेट थे, क्या किसी मोमिन के चेहरे पे आपने कोई डर या खौफ का साया देखा?
ہماری تاریخ شاہد ہے مظہر بھائی, ہماری تاریخ شاہد ہے, اور جو لوگ تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں تو اس بات سے بخوبی آگاہ ہیں کہ عباسیوں کے دور میں, امیہ کے دور میں جب انہوں نے بہت قطعیں لگانی چاہیں اور چاہا کہ زیارت کو ختم کیا جائے, لوگوں کو اس طرف متوجہ نہ ہونے دیا جائے, تو نئے مظالم آغاز کیا. پہلے کہا کہ جو سید الشہداء کی زیارت پہ جائے گا اس کو ایک ہاتھ کٹوانا پڑے گا. انہوں نے اپنے وہم باطل میں گمان کیا تھا کہ لوگ باز آ جائیں گے اور ڈر جائیں گے, خوفزدہ ہو جائیں گے, مگر لوگوں نے ایک ہاتھ کٹوایا. یعنی باقاعدہ اس کے ذکر ملتا ہے کہ ایک آدمی نے اپنا جو ہے وہ الٹا ہاتھ بڑھایا, تو اس نے کہا سیدھا ہاتھ کیوں نہیں بڑھاتے, کہا وہ پچھلے سال کٹوا چکا ہوں. جب یہ سازش ناکام ہوئی تو کہا کہ اگر دو بھائی جائیں گے تو ایک کو قتل ہونا پڑے گا. وہاں بھی وہ فرق حیرت پہ پڑ گئے کہ چھوٹا بھائی کہتا ہے کہ مجھے قتل کرو, بڑا بھائی کہتا ہے کہ مجھے قتل کرو, حالانکہ انسانی فطرت جان بچانے کو ترجیح زیادہ دیتی ہے, مگر یہاں پر اس کے برعکس دیکھا گیا. یہ تمام سازشوں کے تمام بیریئر جو ہے وہ مقصد اہل بیت کے ماننے والے عبور کرتے چلے آئے ہیں. تائش, آئی سیس, یہ ان سب چیزوں کا کوئی خوف, کوئی چیز چہروں پر ہو نہیں سکتا, کیونکہ ہم ایک عظیم تاریخ رکھتے ہیں سید الشہداء کے حوالے سے. مفتی صاحب یہ فرمائیے گا, ایک آپ نے بڑی اچھی ایک خبر بریک کی وہاں سے, جو شاید کسی اور میڈیا ہمیں چینل پہ یا کسی نیوز پیپر میں وہ چیز نہیں ملی. آپ نے اس کو ایک سہونی سازش قرار دیا کہ نجف اور کربلا کے راستے میں وہاں پہ کوئی ایسا پارک بنایا جا رہا ہے کہ وہاں پہ جھولے لگائے جا رہے ہیں, رائڈ لگائی جا رہی ہیں کہ جو زائرین ہیں جب وہ یہاں سے گزرا کریں گے تو ان کے بچے جو ہیں ظاہر ہے وہ ضد کریں گے جی کہ ہم نے پارکس میں جانا ہے ہم نے یہ. تو آپ کے خیال میں کیا یہ واقعی آپ کو سازش لگ رہی ہے؟ 100% اپنی بات پر قائم ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ عربین سے پہلے عراقی لیکس میں یہ بات بریک ہوئی اور تمام عراقی عربی اخبار میں یہ چیز شائع ہوئی کہ بہت بڑا منصوبہ امریکہ رکھتا تھا کہ ایرانی اور عراقی زائرین کے اندر, جو کہ ایران عراق جنگ سے فیلنگ پرانی ہیں مگر چونکہ مقصد ایک ہے تو وہ ختم کی جا رہی ہیں, ختم ہو گئی ہیں, اس کو ابھارا جائے اور ایرانی اور عراقی زائرین میں آپس میں جھگڑا کرایا جائے, جس سے ایک مقدس سفر جو کہ جس کو مشی کہتے ہیں اس کو ڈسٹرب کیا جائے اور اربعین میں فیلنگ پھیلے, تاکہ جب عراقی امام رضا کی زیارت کو ایران جائیں تو ان کے ساتھ بدسلوکی ہو. وہ بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ, چونکہ انکشاف تشدد ہو گیا, اس کو بہت ہی اچھی طرح سے ہینڈل کیا گیا. ہم نے پورے عراق میں یہ جملے لکھے ہوئے دیکھے, حب الحسین یجمع آنا, کہ امام حسین السلام کی محبت نے ہمیں جمع کر دیا. کوئی فرق نہیں پڑتا آپ کس زبان بولتے ہیں, آپ کس ملک سے ہیں, کون سی زبان بولتے ہیں, ہم حسینی ہیں اور ہم کو امام حسین السلام کی محبت نے جمع کیا ہے. میں نے بعض لوگوں کے تن کے اوپر کچھ ایسی ٹی شرٹ دیکھی جس پہ ایران اور عراق کے جھنڈے کمبائن چھپے ہوئے تھے. یہ تمام سازشوں کو ناکام بنایا. تو یہ سازشیں ہو رہی ہیں, یہ کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. جب میری نظر اس پارک کے اوپر پڑی تو میں نے اس کو بغور اس کا مطالعہ کیا, اس کو دیکھا, فوراً اس کے اوپر کوئی اٹیمپٹ نہیں کیا, اس کے اوپر وہاں پر بعض لوگوں سے بات بھی کی, علماء سے بھی بات کی, اس کے بعد میں پرائیویٹ گاڑی کر کے گیا. کیونکہ اس وقت مشی کے دوران جب ہم نے اس کو نوٹ کیا تھا تو وہاں پر لاؤڈ اسپیکر کا شور بہت تھا, ہم چاہتے تھے کہ اس کو آرام سے باقاعدہ, کیونکہ ایک بہت بڑے منصوبے پہ کام ہو رہا ہے. دیکھیں اس کی دو تین وجوہات ہیں جو میں ناظرین کے سامنے بیان کرنا چاہوں گا. وہ بیچ و بیچ لہودخ صحرا میں ہے, اگر تھوڑا سا آگے بڑھ جائیں تو کربلا شروع ہو جاتی ہے. تو کربلا میں جہاں 1 ملین کی آبادی ہے وہاں پر یہ کیوں نہیں بن رہا, پہلی بات, یا نجف میں کیوں نہیں بن رہا جہاں پر آبادی ہے. یہ بیچ لہودخ صحرا میں بنا رہے ہیں, وہ بھی رائٹ سائڈ پر جہاں سے مشی ہوتی ہے, لیفٹ سائڈ پہ کیوں نہیں اس کو جو ہے تعمیر کیا جاتا. تمام چیزیں یہ بتا رہے ہیں کہ باقاعدہ یہ بھی ایک سازش میں استعمال اس کو کیا جا سکتا ہے, کیونکہ وہاں پر وہ تمام چیزیں جو ڈزنی ورلڈ میں ہوتی ہیں وہ امپورٹ کی جائیں گی. اور وہ میں نے جو ویڈیو بنائی ہے اس کے اندر میں زبانی بات نہیں, لیکن ظاہر ہے کہ اگر مفتی صاحب اگر اتنا بڑا منصوبہ بنایا جا رہا ہے تو وہ گورنمنٹ کی مرضی سے بنایا جا رہا ہے, تو آپ اس سمجھتے ہیں؟ جی گورنمنٹ میں آج بھی باس پارٹی کے بہت سارے لوگ موجود ہیں. ہمارا خود کیمرہ بغداد ایئرپورٹ پر چھینا گیا تھا اور ہم نے اس کی شکایت بھی کی تھی. اور اس دفعہ ویزوں کے معاملے میں اگر تمام باسی پارٹی کا اثر ختم ہو گیا ہوتا تو پھر پوری دنیا بھر میں اربعین کے اوپر مومنین کو کیوں پریشان کیا گیا؟ میں پہلا سوال یہ کرتا ہوں. پاکستان کے اندر لوگوں کو کروڑوں اربوں روپے کا نقصان ہوا, پورے پورے گروپس ایئر لائن کی ٹکٹیں خرید کر بیٹھے ہوئے تھے, ویزے نہیں دیے گئے. تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ صدام باقیات ابھی ہیں؟
मौजूद है, यकीनन मौजूद है, जहां जहां उनकी निशानदेही होती है उनको क्लियर किया जाता है, उनसे पासपोर्ट की जाती है, उनको अहदों से फारिग किया जाता है। लेकिन लेकिन नहीं लिखा, लेकिन जो वहां पे जो शिया रानमा मौजूद है इराक में या हमारे वहां पे मरजे मौजूद है, उनकी तरफ से कोई ऐसा एहतजाज सामने नहीं आया इस मनसूबे के खिलाफ? देखें मगर साहब, चैलेंजेस बहुत ज्यादा है और दुश्मन की रेशा रद्दवानियां उससे कहीं ज्यादा है, तो जो चीज सामने आती जाती है उसको काउंटर करते जाते हैं। जो सबसे पहला वहां पर जो पहली मरहले में जिसको देखना है वो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है कि अरबईन की वॉक हो रही है जिसमें 30-35 करोड़ जो है वो 30-35 मिलियन लोग आए हुए हैं, उनकी सिक्योरिटी अव्वल है कि कोई धमाका ना हो जाए, कोई अगवा ना हो जाए, किसी किस्म की और कोई वारदात ना हो। तो सबसे पहला फोकस ये है इसको देखते हुए, और इस साल भर का इशू है क्योंकि सिर्फ अरबईन नहीं है, बार बार हर कुछ महीने के बाद एक बड़ा इवेंट है। लॉ एंड ऑर्डर अव्वल तरजी है, फिर उसके बाद इदारे टूट चुके थे अमेरिका की जंग से, वो बनाए जा रहे हैं, तामीर किए जा रहे हैं, तो चैलेंजेस बहुत हैं। तो और उसके अंदर आपने देखा कि साजिशें हो रही हैं, इस दफा वीजों के ऊपर कितनी बड़ी प्रॉब्लम हुई, अरबईन के ऊपर पाकिस्तान ने कितने डिजायरियन को नहीं आने दिया गया, उनके वीजे उनको इशू नहीं हुए। तो ये तमाम चीजें हैं, इसका इंकार करना मुमकिन नहीं है। बहुत शुक्रिया मौजूद है मुफ्ती साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया, इंशाल्लाह आइंदा भी हम आपको दामा देते रहेंगे। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया जी सर। ये जो मतलब है कि ज़ाहिर है कि एक ख़बर ब्रेक की थी मौसवी साहब ने और मैंने समझा कि ये ज़रूरी है इस पर बात करना, लेकिन हम दोबारा अपने सफ़र पे आते हैं। मैं उस पर आने से पहले इतना ज़रूर अर्ज़ करूँगा कि ये चूँकि इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं तो इनका काम है इन चीज़ों को जो है वो आवाम के आगे लेके आना, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि वो वॉक में जितने लोग शामिल होते हैं, वो चाहे बच्चा है, चाहे बूढ़ा है, चाहे जवान है, चाहे माजूर है, उसका ध्यान दुनिया की तरफ नहीं होता, उसका जो ध्यान है वो फ़कत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जरी की तरफ होता है, इमाम के पास पहुंचने की तरफ होता है। जैसा खुद मुफ्ती साहब ने कहा कि मतलब वो जो अज़ादार हैं उनकी ख्वाहिश होती है वो हर कदम जो है वो मौला के करीब लेके जा रहा है, उनको उससे दूर नहीं कर रहा। तो वो जो इंसान की वो जो सोच है ना, वो कभी इन लगवियात की तरफ मैं नहीं समझता कि चली जाएगी। ठीक है, दुश्मन लात कोशिश कर ले, लेकिन वो काल रहा है। रेर भाई मेरे साथ एक, अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। बुहारी साहब, मुजफ्फर नकवी नॉर्वे से बात कर रहा हूँ जी। शाह साहब, सबसे पहले आपको और शिराजी साहब को इतना खूबसूरत रूहानी प्रोग्राम पेश करने का मैं सलाम पेश करता हूँ, और आपसे दरखास्त है कि प्लीज इसकी और ज्यादा अकसात होनी चाहिए, हम यानी दिल में तशनगी है अभी। इंशाल्लाह इंशाल्लाह आप करते रहेंगे जी इस टॉपिक पे। जो हालात हाजरा आप जिसकी निशानदाही कर रहे हैं, एक रुबाई पेश करनी है अगर इजाजत हो। जी जी जी। जायरों को देखकर दाइश को ये कहना पड़ा, वाले हैं ये दुनिया एक दिन छाएंगे, दिन बुलाए आ गए जो करबला में 5 करोड़ जब बुलाएंगे, हुसैन इनको तो कितने आएंगे, नारा हैदरी। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। तो मैं अर्ज कर रहा था कि वो हमारा ध्यान कभी उस साइड पे जा नहीं सकता जहाँ से अपने सफर की इब्तदा की। अब मेरे सफर की इब्तदा रात को हुई थी, जब मैं चला ना कुछ चंद कदम तो मैंने कहा ये तो वॉक अभी खत्म हो जाएगी, लेकिन जब जब जैसे जैसे चलते गए, अब ये मैं आपको रियलिटी बता रहा हूँ, एक वो एक साइड पे आपका वो सफर इश्क सफर जुनून चल रहा है, दूसरी साइड पे आपकी फिजिकल कंडीशंस भी हैं। हम लोग यहाँ पे कसरत से वो लोग जो हैं वो जिम विम करते नहीं है, हमारी एक्सरसाइज तो है कोई नहीं, हमारी वॉक ज़्यादा से ज़्यादा अपने घर से अपनी गाड़ी की पार्किंग तक होती है, ड्राइववे जिनकी है इससे ज़्यादा, या कभी मार्केट चले गए तो वो आपकी वॉक है, इससे ज़्यादा वॉक नहीं है। जब आप लंबी वॉक करेंगे और फिर वहाँ पर गर्मी भी है, टेम्परेचर भी हाई है, और रात अलबत्ता बहुत सर्द हो जाती है। जब मैंने वॉक शुरू की तो मेरे जहन वो दिन वाला ही समा था, तो मैं वही सिर्फ अपने जो लिबास था उसमें निकल गया, और ऊपर कोई बचाव के लिए जर्सी स्वेटर हमने नहीं लिया। तो वो रात को फील हुआ कि यार अब थोड़ी ज्यादा कर बैठे। दोनों साइड पे बिलीव मी कि आपको हर कदम पे वो खैमा का बिस्तर हर कदम पे वो नजर आएंगे, लेकिन सब फुल थे, सब फुल थे, इतना जाहिर था माशाल्लाह, सब फुल थे।
वो फुल थे और सड़क भी फुल थी, मौकब भी फुल थे, वो जो होटल उस जगह बनाई गई थी वो पूरे रास्ते में और उसके साथ साथ सड़क भी फुल थी, लोग जा रहे थे धड़ाधड़, मतलब लोग का उस कारवान में शामिल भी हो रहे थे और चलते जा रहे थे। चल रस्ते में आपको हर किस्म, जो पहली हमें वहाँ पे सबील नज़र आई, वो जो हम पाकिस्तान में देखते, वो जो लैम को, पूरे लैम को वो आग पे बारबेक्यू करते हैं, वो हो गया, और फिश हो गई, दुनिया का हर खाना उस दस्तरखान पे मौजूद था कि जिसकी आपने ख्वाहिश करनी, हर चीज़ आपको वहाँ पे मिली है, हर चीज़, और हर कदम पे, मतलब चंद कदम के फासले पे हर वो चीज़, चाय वाला, हर बंदे ने जितने ने वो इंतज़ाम किया हुआ था वो पूरे उनकी साल भर की कमाई होती है जो मौला के ज़ायरीन की खिदमत करते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि जिसके पास कुछ नहीं है ना, जिसके पास पूरा साल कमाई करके कुछ नहीं बचा और वो कुछ नहीं बचा पाया मौला के ज़ायरीन को देने के लिए, उसने कहा कि आओ मैं आपके जूते पॉलिश कर दूँ, आए मैं आपको पाँव दुबा दूँ, ये एक जज्बा है, एक जनून है। बड़ा अहम सवाल है, कभी आपने एक शेर पढ़ा था कि आसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे वहाँ, क्या आपने हर कौम को देखा? मैंने हर कौम को देखा, मैं आपको यही बताने वाला था कि अहले सुन्नत, हमारे अहले सुन्नत भाई कसरत से मौजूद थे। एक ट्राइब है बोरे कबीर, बोरे बोरा एक ट्राइब है, वो कसरत से, कसरत से, मतलब मैं आवाज क्वाइट सरप्राइज जब मैंने उनको कसरत से वहां पर तो जाते हैं, जाते हैं, लेकिन वो जो उनकी तादाद में इजाफा था ना, हम लोग खुद इस चीज़ को ट्रांसमिशन को यहाँ से चलाते रहे हैं लाइव, तो हम देखते थे कि ये लोग, और एक वो ट्राइब है ईसाई, बाकायदा जुलूस लेके आते हैं, वो जो दिन का जुलूस, अरबाइन के दिन का जो जुलूस आता है वो शाराए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से, जो बाबे किबला है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का, उसके सामने शाराए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है, सड़क है उसको ना, उसका नाम ही शाराए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, वहाँ से वो जुलूस एंटर होते हैं और वो वहाँ से तकरीबन जहाँ से उस जुलूस की एंट्री, वो 2 किलोमीटर का फासला है मेन सड़क, और ये जो जुलूस आते हैं ये पीछे से तकरीबन 5 से 10 किलोमीटर करबला आपको बाहर लॉक हो जाएगा, 10 किलोमीटर मिनिमम बाहर लॉक हो जाता है, आगे कोई गाड़ी नहीं जा सकती, कोई ट्रांसपोर्ट नहीं है आपके लिए, फ़कत वो जो माजूर हैं उनके लिए उन्होंने, या जो आपका सामान लेके जाएंगे उनके लिए उन्होंने थोड़ी सी वो आसानी दी हुई है, लेकिन कोई बसेस नहीं जा सकती, कोई नॉर्मल गाड़ी नहीं जा सकती, तो वो 10 किलोमीटर आपको वॉक करनी पड़ती है इनसाइड, ठीक है। और वो जो जुलूस निकलते हैं वो भी जहाँ से वो शुरू होता है, वो बाउंड्री शुरू होती है, वहाँ से भी जुलूस आ रहे होते हैं कतार ब कतार, और बाकायदा वो उनका बड़ा खूबसूरत सिस्टम है कि दोनों साइड पर लोग उनके रस्सियाँ पकड़ के खड़े हैं और उधर से एक बंदा उनका हरम में मौजूद होता है, और वो इसी तरीके से होते हुए फिर जो ही आप इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हरम के सामने पहुंचते हैं ना, तो सामने उन्होंने एक बहुत बड़ी स्क्रीन भी लगाई है, वहाँ पे उनका अपना मीडिया मौजूद है और वहाँ पे उनके वो जो खुदाम हैं वो उनको वेलकम करने के लिए मौजूद हैं, वो भी बताते हैं कि ये जो काफ़िला आ रहा है इस वक्त आपके सामने से गुजर रहा है ये कौन है, बनी असद का कबीला है, लतसन्नन है, हमारे शिया हैं, ईसाई भाई हैं, कोई भी है, वो सब के वो चूँकि बैनर उनके पास होते हैं तो उनको ये भी पूछने की ज़रूरत नहीं कौन आ रहा है, वो बैनर के ऊपर लिखा होता है कि ये कौन लोग हैं और कहाँ से आ रहे हैं, वो सारे फिर इसी तरीके से मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के हरम से ममालिक के लोग आप समझते हैं कि वहाँ पे मौजूद थे। मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जो हमारे पाकिस्तानी जो हैं वो तो पूरी दुनिया से आए थे, उनके लिए तो ममालिक जहाँ जहाँ पाकिस्तानी मौजूद है वहाँ वहाँ से पाकिस्तानी आया था। कितनी तरह होगी सुन्नत अल जमात भाइयों की, कितनी तरह होगी? देखिए अगर मैं काउंटिंग में जाऊँ तो लाखों में ज़रूर थी, जहाँ करोड़ों का मौब था, मजमा था, वहाँ पे लाखों में अहले सुन्नत भी आ जाए। 5% आप कह सकते हैं, 10% कह सकते हैं? मेरे ख्याल 10% कहना जायज़ होगा, ठीक है, जायज़ होगा। उसकी रीज़न ये है कि इस वक्त लोग वहाँ पे जोक दर जोक जा रहे हैं, और ख़ुद जो इराक के अंदर हमारे जो लोकल सुन्नी भाई हैं वो आते हैं, बड़ी तादाद में आते हैं, और वहाँ पर ये कसौटी नहीं है कि वो, और फिर वो उन्हीं जुलूस के साथ शामिल होते हैं, जैसे बसरा से आ रहे हैं लोग, वहाँ पे शिया तो आ ही रहे हैं, साथ अहले सुन्नत भी आ रहे हैं, ठीक है, और बसरा दूर है, आप होके आए हैं, आप ज़ियारत करके आए हैं, तो ये लोग आते हैं, फिर आपके पास शाम से लोग आते हैं, लिबनान से आते हैं, कुवैत से आते हैं, और आपको कुवैत से भी लोग पैदल आते नजर आएंगे,
मतलब ये आप देखें कि कितना खूबसूरत सफर है, ईरान से आ रहे हैं लोग पैदल आ रहे हैं, मतलब जितने जहां जहां बॉर्डर लग रहे हैं वहां वहां से लोग पैदल वहां पे दाखिल हो रहे हैं। और बसों, ये जो वीजों का प्रॉब्लम है, मैं ये समझता हूँ कि जहां पे इसको साजिश भी कहा जा सकता है अगर उस एंगल से देखें, लेकिन अगर दूसरी साइड से देखें तो गवर्नमेंट की एक कंट्रोल पॉलिसी भी हो सकती है कि अगर हमने अपने वीजों को किस हद तक अलाउ करना है, क्योंकि उन्होंने उस गैदरिंग को भी तो जितनी वहाँ पे अगर 5 करोड़ बंदा आ रहा है वहाँ पे, 4.5 से 5 करोड़ के दरमियान अगर बंदा आया तो उनको उनके रहने सहने का इंतजाम, सिक्योरिटी सबसे बड़ी बात है, सबसे बड़ी सिक्योरिटी। आप ये देखें कि हमने मौला के हरम में अपने होटल से जाना हो तो हमें 10 जगह पे सिक्योरिटी से थ्रू होना पड़ता है, कम से कम 10 जगह से, और फिर फाइनल जो सिक्योरिटी है वो हरम के पास जाके होती है। लेकिन आपको पहले ही हर जगह, मतलब जितनी भी चारों जानेब जितनी भी वो गलियां आएंगी उस तरफ या सड़कें आएंगी, वहां पे आपको हर 500 मीटर के ऊपर वो सिक्योरिटी बैरियर्स मिलेंगे जहां पे आपने चाहे वो और आपके जो सामने में बैठे हैं शाह साहब, उनको भी सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम जी। और माशाल्लाह आप लोग ये साल अरबईन के लिए करबला गए, तो हम लोग जो है ये दफा शाम गए हैं माशाल्लाह हबीब ज़ैनब की ज़ियारत में, और मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूंगा। जी जी फरमाइए। हाँ जी, हम जो है यहाँ से हमारी दवान क्योंकि बेरूत गए और बेरूत से वाय रोड गए, और इतना बेहतरीन अरेंजमेंट था, और थोड़ी सी तकलीफ और थोड़ी सी मामला जो थे वो तो जाहिर सी बात है, हालात ऐसे हैं वहाँ पे, मगर ये सलाम पेश करना चाहिए, और मैं मोमिनीन से भी ये कहूँगा कि करबला जाए सो बिस्मिल्लाह, लेकिन अब असल जो हमारा एलिजेंस है वो ये है कि शाम में भी जाना, वहाँ पर रास्ता खुला हुआ है। शाम में तो बहुत दुनिया जाती थी शाह साहब, अभी मतलब के चूंकि हालात की वजह से बहुत बहुत ही ज्यादा अरेंजमेंट जो है ना शाह साहब वहाँ पे जाने की बहुत जरूरत। जी मैं खुद जा चुका हूँ चेलम पे, मैं गया जा चुका हूँ सीरिया में, और भी हमें, मैं ये सुन रहा था हमारे भाई साहब कह रहे थे कि पाकिस्तान से बहुत लोगों के पिछले साल करबला में आशूर के मौके पे कुछ पाकिस्तानी ग्रुप्स के लोगों ने जाके वहाँ पे बहुत प्रॉब्लम भी किया, और आगा बशीर नजफी को भी इंटरफेयर करना पड़ा, हो सकता है उसके बैकग्राउंड में कुछ हो, मगर ये कि इराक की गवर्नमेंट भी और सीरिया की गवर्नमेंट भी, जितनी गवर्नमेंट्स हैं उनको हम सलाम पेश करते हैं, उन्होंने इतने बेहतरीन अरेंजमेंट्स किए हैं। और एक स्मॉल रिक्वेस्ट है आपके लिए भी कि एक प्रोग्राम फैसल रजा आप के लिए भी कीजिए, तमाम जो स्टेक होल्डर्स को बुला के, ताकि उस मर्द मोमिन के लिए आपने आपने देखा है। आपने देखा नहीं है, मैं प्रोग्राम कर चुका हूँ इस पे, और हमारे चैनल प्रोग्राम नहीं हिदायत पे कम से कम 5 प्रोग्राम इस टॉपिक पे हो चुके हैं, और इंशाल्लाह हम आइंदा भी करते रहेंगे, क्योंकि आप वो चीज कहता है कि फला आदमी को हम सजा नहीं दे सकते क्योंकि उसके ऊपर प्रूव नहीं हुआ है, तो इनको किस जुर्म में रखा हुआ है, इनके ऊपर क्या सजा प्रूव होगी? आप जो है वो करप्ट लोगों को अंदर नहीं डाल सकते, किसी इनके ऊपर गुनाह प्रूव नहीं हुआ है तो आपने उसको निकाल दिया, उसको रिहा कर दिया, सबको आपने, सब चोरों को आप रिहा कर दिया, जो एक आदमी है जो हक की बात कर रहा है, जो पाकिस्तान में एक्सट्रीमिज्म के खिलाफ आवाज उठा रहा था, तो उसी के ऊपर आप सर जुल्म शाह साहब, जुल्म तो हमेशा हक वालों के साथ ही होते आए, ये कोई नई बात तो नहीं है। हमें तो हुसैनियत, इसके लिए मैं आपको भी सलाम पेश, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छी बात की इन्होंने, मैं कह रहा था कि वो जो वीजा को रोकने वाली पॉलिसी है वो साजिश अपनी जगह पे, लेकिन कम से कम मेरे ख्याल गवर्नमेंट को इतना थोड़ा सा वो देना चाहिए क्रेडिट कि ऑलरेडी जितने उन्होंने वीजे, अगर 2 करोड़ वीजा इशू किया है तो 2 करोड़ का, इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है कि इस साल जो हज का फिगर है वो है 3.45, और इतनी मतलब है कि सऊदी गवर्नमेंट इतनी स्ट्रांग गवर्नमेंट है, इतनी रिच गवर्नमेंट है, दुनिया की हर फैसिलिटी उनके पास है, पूरी दुनिया उनके साथ है, इसके बावजूद वो माजरत करते हैं जी कि हम इससे ज्यादा लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, हम उनको सिक्योरिटी फ्राहम नहीं कर सकते। तो आप इराकी गवर्नमेंट जो कब से हालत जंग में, जिनके पास है ही कुछ नहीं, जी हुई मैंने कहा कि हालत जंग में जब बंदा होता है तो वो तो हाल ही होता है, और सिक्योरिटी थ्रेट्स है उनके पास, क्योंकि ये सिर्फ आईएसआईएस या अलकायदा की बात नहीं है, कुछ ऐसे भी उनकी पोलिटिकल जो है इस दफा वॉक से पहले, वो जो वॉक चल रही थी अरबाइन से, चुके अरबाइन से तकरीबन जो ये नजफ से लोग जा रहे होते हैं तकरीबन 5-5 दिन पहले ही चलना शुरू हो जाते हैं, और जो बसरा और दूसरी जगहों से आ रहे हैं वो ज़रा
और ज़्यादा पहले आना शुरू हो जाते हैं, तो उन लोगों ने, सिक्योरिटी फोर्सेस ने काफ़ी लोग जो हैं वो पकड़े हैं दहशतगर्द, और ये उनको ही सलाम है कि जिन्होंने इतने सारे हजूम में से उन लोगों को आइडेंटिफाई करके और साइड पे दे गए, और वो कोई बड़ी एक उस तबाही से हम लोग बच गए और नुकसान से बच गए। यहाँ पे मैं एक चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगा कि जब हम लोग पहुँचते हैं ना जी, नजफ हो गया, करबलाए मोहल्ला हो गया, कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं हमारे लिए। लाइक हमें सबसे पहले वहाँ पे ये कहा जाता है कि अंदर कैमरा और मोबाइल ना लेके जाएं। हम लोग चूंकि वो उस इश्क में मुबतला होते हैं, हम लोग कहते हैं जी हमारी जब तक जरी के साथ तस्वीर ना बने हमें चैन भी नहीं आता। अब ये जितनी तस्वीरें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जरी की होगी, अंदर सेन की होगी, ये मीडिया ख़ुद आपको 24/7 प्रोवाइड कर रहा होता है, जो उनका अपना इराकी मीडिया है, जो करबला टीवी है या दूसरे चैनल्स हैं, उनके अपने इनसाइट बड़े ज़बरदस्त माशाल्लाह सेटअप हैं। हर नमाज को, हर इवेंट को वो लाइव कवर कर रहे होते हैं, वो आपको फिर तस्वीरें भी देते हैं। अगर हम वहाँ पर ना लेके जाएंगे तो इसमें कोई हर्ज नहीं है, अगर हमारी वहाँ पर तस्वीर ना, हर्ज नहीं। लेकिन आप तो, ये तो एक रियासती मामला है, आप किसी भी रियासत में जाते हैं तो उनका कानून आप लागू होता है, तो उसको फॉलो करना। तो वो मैं ये समझता हूँ कि हमारे लोग वहाँ पे बहस करते हैं मोबाइल क्यों नहीं अंदर लेके जाने देते। भाई एक इस दफ़ा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हरम में उन्होंने एक लेडीज़ को पकड़ा जो उस मोबाइल में बारूद लेके आई थी अरबाइन के मौके पर, और अल्लाह का शुक्र है कि वो पकड़ी गई और कोई बड़ा सानिया होने से बच गई। खुद उनका करम है कि वो आइडेंटिफाई होगी। अब यहाँ पे वो जो मसले हैं, हम लोग अब जिद कर बैठे, फिर लोग छुपा के ले जाते हैं। मैं कितने लोगों को अंदर देखा है कि वो मोबाइल उठा के सेल्फियाँ बना रहे हैं। भाई इश्क जुनून हर चीज़ अपनी जगह पे, लेकिन हो सकता है कि आपकी उसी डिवाइस के साथ कोई ब्लूटूथ या GPRS या कुछ कहीं से भी कनेक्ट करके कुछ भी किया जा सकता है। तो वो जो अपने साथ, वो जो करोड़ों ज़ायरीन उस वक्त वहाँ पे मौजूद होते हैं, उनकी सिक्योरिटी को रिस्क पे मत लगाइए। ये कोई मतलब ये मामूली बात नहीं है, ये बहुत बड़ी बात होती है। वायलेशन जो है ये मैंने सीरिया में भी देखी, इराक में मैंने देखी, और बिलखसूस ये हमारी तरफ से ज़्यादा होती है, जो हमारे पास जो पाकिस्तानी कम्युनिटी वहाँ पे जाती है। इश्क मोहब्बत अपनी जगह पे, लेकिन कम से कम जो रियासत आपको इतनी फैसिलिटीज प्रोवाइड कर रही है उनकी बात मान लेनी चाहिए। मतलब हम लोग जब वहाँ पे पहुँचे ना, तो हमारा मैं ये देख के दंग रह गया। हम लोग तो यहाँ से जब गए, अच्छे होटल हैं, अच्छे होटलों में क्याम है जी, हमें अब इस किस्म का होटल चाहिए, हमें कमरा इस किस्म का चाहिए, हमें सफाई ऐसी नहीं, हमें वो नहीं। हमारे वहाँ पे भी जाके वो नखरे ख़त्म नहीं होते, जबकि करबला दर्स जो है ना, सबसे पहले वो अपने नफ्स के, वो उसको पहचानने का और उसका मुहासबा करने का है कि आप अपने नफ्स का ख़ुद एहतसाब करें। और यही आपकी ज्यारत की कबूलियत की सबसे बड़ी निशानी है कि आप वहाँ से जब वापस आ रहे हैं ज्यारत करके, तो आपने कितना अपने अंदर चेंज लाया है। टॉपिक मेरा चूंकि टॉपिक था आज कि इंटरनेशनल मीडिया जो है वो हमें किस कदर कवरेज दे रहा है, क्योंकि पिछले चंद सालों में जिस तरीके से मोमिनीन की तादाद में इजाफा होता जा रहा है, मैं ये समझता हूँ कि अगर आलमी मीडिया इसको भरपूर कवरेज दे, जिस तरह अभी आपने कहा कि 10% हम कह सकते हैं कि हमारे सुन्नी भाई थे, मैं समझता हूँ कि जितने शिया कम्युनिटी होगी इतनी ही सुन्नी कम्युनिटी होगी। देखिए हर बंदा अहले बैत से, हर बंदा मोहम्मद वाले मोहम्मद से मोहब्बत करता है, सिर्फ बात यह है कि अवेयरनेस नहीं है। बहुत सारे ऐसे हमारे बहन भाई जिनको पता, लोगों को डराया भी गया है। ये आपकी बहुत अच्छी बात है। इस वक्त जितना सोर्स है ना मीडिया में, लोग जो इस चीज़ के करीब जा रहे हैं वो सोशल मीडिया के जरिए जा रहे हैं। मैक्सिमम जो कवरेज दी है, चले हम ये हिदायत टीवी ने, हमारे और जो शिया चैनल्स हैं, अरब के हैं, एशिया के हैं, उन लोगों ने देनी देनी थी ना, उन्होंने वाजिब समझ के देनी है। बाकी जो टीवी चैनल हैं उनकी वो जो कहते हैं ना कि उन्होंने कुछ बेचना है, तो जो वो बेचते हैं ना, ये चलाने से उनका शायद वो नहीं बिकता, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे वो एक बहुत बड़ा सितम और जुल्म कर रहे हैं इस कॉज के साथ कि देखें वो जो लबैक या हुसैन का नारा लगाते हैं इस दौर में, इस फहरिस्त में वो लोग शामिल फिर नहीं हो सकते कभी भी। नहीं, मैं, वो शामिल मैं आप छोटी सी एग्जांपल देता हूं। ये एक सॉरी टू इंटरप्ट यू, ये एक सोची समझी साजिश के तहत इसको रोका जाता है। ये नहीं है कि वो मतलब देना नहीं चाहते, ये सोची समझी साजिश के तहत इसको रोका जाता है, ताकि वो जो पुरुषों में जो यूनिटी जो है वो मतलब किस, अगर आ गई तो जाहिर है कि ये जो सियोनी वो जो यूनिटी है ना, देखें उसी चीज को तो ये हाईलाइट नहीं होने देना चाहते हैं। भाई जब लोग देखेंगे कि एक साइड पे 30 लाख का मजमा आ रहा है, वो 30 लाख का जो मजमा है वो उसमें भी इतनी
خامیاں ہو جاتی ہیں، حادثے ہو جاتے ہیں، لوگ ایک دوسرے کے اوپر مطلب رونتے چلے جاتے ہیں. یہاں پہ کروڑوں کا موب ہوتے ہوئے، کروڑوں کا مجمع ہوتے ہوئے، یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہوتا، ایک پتا تک نہیں گرتا. ایون میں آپ کو بتاؤں، ایک بندہ وہاں پہ گر جاتا ہے، اس کو روکنے کے لیے وہ جتنے زائرین ہیں وہ ایک دوسرے کو روک کے اپنی بازوؤں کی چین بنا کے اس کو اٹھاتے ہیں، جبکہ عرفات میں اگر کوئی گر جائے تو اس کا زندہ رہنا تو اس کو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. حالانکہ وہ جو جب ہم لوگ اندر جاتے ہیں نا، جب زری کے پاس جاتے ہیں تو وہاں پہ اس وقت اربعین کے دنوں میں یا عاشورہ کچھ جو خاص ایام ہیں، آپ کا زری کے پاس پہنچنا ناممکن بات ہوتی ہے کہ آپ اس زری کو ٹچ کر لیں. یہ ہمیں اپنے اندر ضرور تھوڑی سی ایک چینج لانی ہوگی کہ جب آپ اس حرم کے احاطے کے اندر پہنچ جاتے ہیں نا، تو آپ کی زیارت وہ جو ہے وہ قبول ہے. وہ مطلب آپ یہ سمجھیں کہ آپ زری کے ساتھ کھڑے ہیں. ہمارا یہ ہے کہ ہم، میں اپنے تئیں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے اس زیارت سے یا میرے اس پہنچنے سے کسی کو ایک دھکا تک نہ لگے. یہ میرا ایمان ہے. میں نہیں سمجھتا کہ میری وجہ سے کوئی بندہ ہرٹ ہو. وہاں پہ لوگ کرتے ہیں وہ اس میں. میں جب مولا کی زری کے پاس پہنچاؤں، میں سلام کیا ہے، میرا ہاتھ بھی لگا، میں وہاں پہ پہنچا، میں کھڑا ہوا پکڑ کے، لیکن کم از کم 5 سے 10 سیکنڈ، اس کے بعد میں نے چھوڑ دیا. میں نے کہا میری زیارت ہوگی، کسی اور کو موقع دو آگے آئیں. یہ تھوڑی سی ہمیں یہ سلیقہ ہے، اس کو ذرا اپنانے کی ضرورت ہے کہ اگر ہم اس طریقے سے ٹائم دیں گے تو سب جو ہے نا وہ دل کھول کے. اور پھر اب تو ماشاء اللہ انہوں نے جو نیچے جتنے بھی ہماری یہ زیارات ہیں ان کے نیچے سرداب بھی اوپن کر دیے ہیں تاکہ وہ جو مجمع ہے اس کو میکسیمم جو ہے وہ زری تک پہنچ سکے. ایک اور چیز یہاں پہ پن کرنا چاہوں گا کہ جو بین الحرمین جگہ ہے، وہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ لوگ جو ہیں، جو ہماری ایرانی زائرین ہیں، جو عراقی زائرین ہیں، خاصی تعداد میں، چاہے وہ خواتین ہیں، بچے ہیں، بوڑھے ہیں، ہم لوگ وہ تو کہہ رہے ہیں ہم لوگ تو ہوٹل اچھے مل گئے، سارا کچھ ہو گیا، وہ لوگ وہاں پہ انہوں نے اپنے کمبل چٹائیاں ڈالے ہیں. اور بین الحرمین ایک سائڈ پہ مولا عباس علیہ السلام کا حرم ہے، ایک سائڈ پہ مولا حسین علیہ السلام ہے، درمیان میں بیٹھے ہیں سکون سے، چاہے بارش آ رہی ہے وہاں پہ نہیں، بالکل ایسا ہی ہے، چاہے گرمی ہے وہ وہاں پہ ہیں. وہ ان کا عشق ہے، یہ عشق. اگر اور یہ نہیں ہے کہ وہ کوئی غریب لوگ ہیں یا ایرانی بہت امیر لوگ میں نے دیکھے ہیں. میں نے بی بی زینب سلام اللہ علیہ کے حرم میں بھی دیکھے، وہاں پہ بھی لوگ مطلب نیچے چٹائیاں بچھا کے اور وہ بلڈنگوں میں جا کے وہ رہتے ہیں. جو چفیرے بلڈنگیں بنی ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم چوتھے مالے پہ جا کے رہیں گے، چوتھے فلور پہ جا کے رہیں گے، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم بی بی کے حرم سے. ایمان کے درجے ہیں نا جی، ان کی عقیدت کے درجے ہیں نا جی، ایمان کے درجے ہیں ان کی. تو مطلب ہے کہ ظاہر ہے کہ ہم وہ تو چیلنج نہیں کر سکتے، لیکن میں جو آج کے اس پروگرام سے جو میسج کنوے کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جو مسلمانوں کا پازیٹیو رول ہے وہ دنیا کو دکھایا جائے. ہم جہاں پہ ہمیں نیگیٹیوٹی نظر آتی ہے مسلمانوں کی، ابھی میں ایگزامپل آپ کو دینے لگا تھا کہ یہ مانچسٹر میں آپ کو پتا ہے جو بم بلاسٹ ہوا آرینا میں، اس کے بعد تمام کمیونٹی جو مانچسٹر میں لوگ مقیم ہیں، چاہے وہ یہاں کے لوکل لوگ ہیں یا وہ فارنر ہیں، چاہے وہ مسلم ہیں، چاہے وہ کرسچن ہیں، وہ جیو ہیں، وہ سنی ہیں، وہ شیعہ، تمام لوگوں نے یہاں پہ واکس کا اہتمام کیا، سب لوگ اکٹھے ہوئے، سلوگن دیا وی لو مانچسٹر، اور اس سے ایک بہت اچھا تاثر گیا، ایک تو لوکل کمیونٹی کو اور پھر پوری دنیا کو، کہ کتنے لوگ مطلب بامی اتحاد اور اتفاق کے ساتھ رہتے ہیں اور مطلب اس دہشت گردی کا کس طرح انہوں نے مقابلہ کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو اس وقت عالم اسلام کے اوپر جو مصیبتیں ہیں، جو سازشیں عالم اسلام کے خلاف ہو رہی ہیں، اگر یہ ایک ایسا موقع ہے ہمارے پاس کہ اگر ہر سال ہم کندھے سے کندھا ملا کے تمام مسالے کے لوگ جو ہم دعوے دار ہیں کہ ہم حسین ہمارا ہے، ہم محمد والے محمد سے پیار کرتے ہیں، ہم اگر اسی پلیٹ فارم پہ جا کے سارے کندھے سے کندھا ملا کے کھڑے ہو جائیں تو یہ سہونی طاقتیں تو اپنی موت خود مر جائیں گی. یہی وجہ ہے کہ وہ میڈیا اسی لیے کنٹرول کرتے ہیں نا، کہ پوری دنیا کو وہ جو امن کا ایک گہوارہ ہے، ایک جگہ ہے جہاں پہ اتنی زیادہ عوام موجود ہے اور 24/7 موجود ہے، یعنی کہ دوپہر کے اس پیر ہے اور اس پیر نہیں ہے، 24/7 وہاں پہ موجود ہے. اگر یہ چیز وہ دکھا دیں گے تو ان کے تو سارے مقصد فیل ہو جائیں گے، ان کی تو ساری انویسٹمنٹس ختم ہو جائیں گے. وہ جو ڈیوائڈ اینڈ رول والا فارمولہ ہے وہ پھر کدھر جائے گا. اور ظاہر ایک چیز ہے، میں جو خوبصورت چیز جو مجھے لگی جب میں نے جا کے دیکھا، ظاہر ہے کہ ہر بندے کا آبزرو کرنے کا ایک اپنا تو ہوتا ہے، میں لوگوں کے چہرے دیکھ رہا تھا، لوگوں کے لباس دیکھ رہا تھا. مجھے جو چیز خوبصورت وہاں پہ لگی وہ یہ کہ ہم اکثر اوقات میلوں پہ جاتے ہیں، اس طرح کے ایونٹس پہ جاتے ہیں تو ہم کہہ دیتے ہیں جی کہ وہ ان پڑھ لوگ تھے سارے، یہ وہ. مجھے
اس سفر میں کربلا کے میدان میں نجف میں مجھے وہاں پہ ان پڑھ بھی نظر آئے، مجھے وہاں پہ پڑھے لکھے بھی نظر آئے، مجھے وہاں پہ اعلیٰ تعلیم یافتہ بھی نظر آئے، ڈگری ہولڈر بھی نظر آئے، اور مجھے وہاں پہ بہت بڑے بڑے جید علماء بھی نظر آئے، تمام مسالہ کے سب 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 مجھے. تو مطلب یہ ہے کہ یہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ ہر طرح کا مسلمان آپ کو ملتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک واحد ہستی ہے امام حسین علیہ السلام کی. حج ہمارے اوپر فرض ہے، ہماری عبادت ہے زندگی میں، ایک بار ہم سب کو اللہ تعالیٰ توفیق دے. لیکن یہ جو انہوں نے کہا تھا حسین و منی وانا حسین، تو مطلب ہے کہ آپ نبی کو دیکھنے جاتے ہیں وہاں پہ، آپ صرف حسین کو ملنے نہیں جاتے، آپ تو نبی کو ملنے جا رہے ہیں. اور وہاں پہ پھر جب لوگوں کی ہم محبت اور جذبات دیکھتے ہیں تو سب کے ایک سی پڑھ کر ایک ہوتے ہیں اپنے اپنے انداز میں. آپ کو بخاری صاحب، آپ کو وہ جو لوگ وہاں پہ نیاز دے رہے ہوتے ہیں نا، وہ آپ کے آ کے داڑھی کو ہاتھ لگا دیا، بالکل زبردستی آپ کو کہتے ہیں میرے پاس آؤ، یہ میرا ایک کسی کو لائن میں لگنا نہیں پڑتا، وہاں پہ لائنیں آپ کے پاس چل گیا، لائنیں آپ کے پاس چل کے آتے ہیں. کتنا خوبصورت انتظام ہے. پھر ایک اور چیز میں وہاں پہ کہنا چاہوں گا کہ آپ نے پڑھے لکھے لوگوں کی بات کی، تو لوگ ڈاکٹرز ہیں، وہ ڈاکٹرز جتنے بھی ہمارے ہیں نا، چاہے شیعہ سنی، وہ اپنا پھر ایک گروپ بناتے ہیں، اپنی میڈیسنز لیتے ہیں اپنے ملکوں سے. ایون ڈینٹسٹ کا بھی آپ کو ملتا ہے رستے میں، مطلب ہے کہ ہر طرح کی مطلب میڈیکل ایڈ ملتی ہے آپ کو. ایک کالر میرے ساتھ ہیں جی، السلام علیکم. وعلیکم السلام شاہ صاحب، معذرت میں دوبارہ حاضر ہوا ہوں. جی فرمائیے. اور میں ایک اور چیز کی طرف بھی اشارہ کرنا چاہتا تھا کہ جو یتیم ہے وہاں پہ، جو یتیموں کی تعداد ہے شام میں، اور آپ عراق میں جائیں، اس کو دیکھ کے اتنا ظلم، اتنا دکھ ہوتا ہے. جی جی. کہ اگر آپ باہر نکلیں سڑکوں پہ، اب ہمارا اتفاق ہوا جب ہم کربلا میں گئے تھے 2014 میں، تو وہاں پہ قزوی صاحب کا بھی یتیم خانہ ہے، اور جو وہاں کا سیٹ اپ ہے عربستان کو، یہ ہے کہ یتیم بچے سارا دن جو ہے وہ ان کے پاس رہتے ہیں یتیم خانے میں، جہاں پڑھتے ہیں لکھتے ہیں، اور پھر رات کو جا کے اپنے عزیزوں کے پاس جو ہے سوتے ہیں. مگر یہ ہمارے پاس ایز اے کمیونٹی یہاں پہ لندن میں ان یتیموں کی کفالت کا کوئی اہتمام یا انتظام نہیں ہے. اگر ہم شام میں گئے، امام سجاد علیہ السلام کا حرم تھا، تو لوگوں کو یہ بھی یہاں پہ اویئرنیس کی ضرورت ہے کہ جب لوگ یہاں سے دوار جاتے ہیں تو اپنے پرانے کپڑے ہو گئے، جیکٹس ہو گئے، سویٹرز ہو گئے، تو ایک آدھ سوٹ کیس بنا کے آرام سے لے کے جا سکتے ہیں وہاں پہ، جا کے اور یتیم خانوں کا وزٹ کریں. اب جیسے ہم لوگ کا یقین مانی شاہ صاحب، وہاں پہ دل نہیں ہوا شاپنگ کرنے کا، جو بھی ہم فورن ایکسچینج وغیرہ لے کے گئے تھے تو ہم نے وہاں کوئی خریداری نہیں کی، جو گئے ان میں یتیم خانوں میں جا کے، تو وہ یتیم ہمارے منتظر ہیں. اور اپنے ظہور سے آنے کے بعد امام زمانہ سب سے پہلے ہم سوال کریں گے کہ تم لوگوں نے کیا کیا. ہم نے تو تم لوگوں کو دنیا میں مرتبہ دیا، عہدہ دیا، روپے دیے، پیسے دیے. تو اس کے اوپر بھی تھوڑا روشنی ڈالی ہے کہ یتیموں کی کفالت کے سلسلے میں کوئی پروگرام بنایا جائے جامع طور پہ. اب جتنے سینٹرز ہمارے یہاں پہ ہیں کہ ہر سال نیا سینٹر کھل جاتا ہے، اور کچھ سینٹرز کھلنے کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ مینجمنٹ آپس میں سیٹل نہیں ہو سکتی ہے، اور سارے ہمارے ریسورسز یہاں پہ سینٹروں میں ہی خرچ ہو جاتے ہیں. تو ان یتیموں کی کفالت کون کرے گا؟ بےچارے جو ہمارے منتظر ہیں، سڑکوں پہ ٹھوکرے کھا رہے ہیں. تو ہماری ذمہ داری نہیں ہے، ہم یہاں ایجوکیٹڈ ہیں، ڈاکٹرز ہیں، ایجوکیشنسٹ ہیں، کوالیفائڈ پرسنل ہیں، سولیسٹر، ماشاء اللہ آپ اتنے سال سے جو ہے لیگل میں ہیں، تو آپ بھی اپنی جو آپ کی فیلڈ ہے اس میں مجھے ملک صاحب ہیں، ان کے ساتھ تعلقات تو کس طریقے سے بن رہے ہیں، کیونکہ وہ بھی تو آدم زاد ہیں اور سنی بھی ہیں بےچارے، اتنے یتیم ہیں ان کے دیکھ کے میں تو رو پڑا وہاں پہ. جب میں بالکل صحیح بات ہے، بالکل صحیح بات ہے. چھوٹے چھوٹے بچے بےچارے، 5-5 سال کے بچے جہاں جن کا باپ ہے نہ ماں ہے، اور بےچارے جو بھیک مانگ رہے ہیں. آپ انگلینڈ میں دیکھیے، کیا ان بچوں کا حق نہیں ہے پڑھنے کا؟ بہت شکریہ آپ کا، بہت اچھا نقطہ اٹھایا آپ نے. اس بات کو سیکنڈ کروں گا کہ میں اس وقت نام نہیں لیتا چونکہ اس فیڈریشن کا، یو کے کی، بلکہ ان کی ورلڈ میں فیڈریشن ہے. میں اس لیے ہی کر رہا ہوں، میں اگر حیدر بھائی مجھے میری جو سوشل میڈیا کی آئی ڈیز ہیں ان پہ وہ ویڈیو موجود ہے جو مولا حسین علیہ السلام کی زری کے اندر، جو بالکل زری کے سامنے آڈیٹوریم ہے، اس میں ایک اسپیچ تھی 10 منٹ کی وہاں پہ میری، تو وہ اس میں میں نے ان لوگوں کا شکریہ ادا کیا تھا جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں. ہمارے اپنے لوگ ہیں، ہماری اپنی کمیونٹی ہے، الحمدللہ ان لوگوں نے اس وقت کربلا میں اعلیٰ سستانی کے اجازے کے ساتھ ان لوگوں نے 100 گھر بنا کے دیے ہیں، جو نارتھ سائڈ سے جو لوگ آئے ہیں. اور وہی لوگ حیدر بھائی، یہ میں آپ کے لیے میسج دے رہا ہوں، وہی لوگ وہاں پہ یتیم خانے بھی چلا رہے ہیں، نہ صرف عراق میں بلکہ شام میں.
उन लोगों के यतीम खाने बहुत अच्छी बात उन्होंने की, हमारे चिराग से चिराग जलते हैं। ये इस चीज को चूंकि मैं ही समझता हूँ कि अच्छा काम कर रहे हैं आप, इससे हटके अगर उनकी डिटेल मुझसे लेना चाहें, वो बड़े फेमस हैं, नाम इसलिए टीवी पे नहीं लेना चाहता कि वो जरा समझ ठीक है। जाहिर भाई बात उन्होंने सही की है कि हम लोग जो यहाँ से जाते हैं उन्होंने कहा पुराने कपड़े, मैं समझता हूँ हम नए कपड़े, यही मैं उनसे कह रहा था हम नए कपड़े भी अफोर्ड कर सकते हैं। देखें जो कुर्बानी मांगी थी खुदा ने कहा था कुर्बानी रखो हाबील, जनाब हाबील और काबील से, तो एक ने अपनी वो जो गंदम है वो जली हुई रख दी, ठीक है, दूसरे ने अपनी सबसे अच्छा माल रख दिया, तो कुर्बानी उसकी कबूल हुई जिसकी सबसे अच्छा माल था। तो हमें ये चाहिए, हमारे यहाँ ये सितम ज़रीफ़ ही है कि जब हम देने जाते हैं कोई चीज़, ठीक है, तो जो किसी को नकारा, तो जो नकारा समझते हैं वो देते हैं, भाई जो अपना सबसे अच्छा वो क्यों नहीं देते, जब देना गुरबत अन लल्ला है, जब उसकी गुर्बत खरीदनी है तो फिर अपने अंदर ये जरूर मतलब देने पे आओ तो ऐसे दो कि कमर भी डर जाएगी कहीं के मुझे भी हवाले ना कर दे, तो इसको जरूर करना चाहिए। एक अच्छा मैसेज है फायामा के लिए कि आप जब जाएं अपने पूरे साल का जो आप सदका जमा करते हैं, अपना खुम्स जमा करते हैं, वहां पर जाके उन बच्चों को दें, अपने पहले जो पहला हक तो आपके अजीज़ो अकारब का है वो मौजूद है, अगर उनमें से कोई नहीं तो फिर आप वहाँ पे जाके जरूर उनकी हेल्प करें, बल्कि अपने जो यहाँ पे मतलब आपके आस पड़ोस में यहाँ पे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो खैरात देते हैं, खैराती इदारे काम कर रहे हैं, तो अगर आप जा रहे हैं तो आप अपने अजीज़ो अकारब आपके बहन भाई अगर आप सबसे कह लें यार मैं आप जा रहा हूँ और आप मतलब कुछ देना चाहते हैं तो मेरा सब देते हैं, कतरा कतरा करके वो दरिया बन जाता है, सब देते हैं, आपने सिर्फ काविश करनी है, वो जो काविश आप करेंगे उसका आप जो है ना वो मतलब कि अगर आपने खुद फिगर आउट किया कि 40 से 45 मिलियन लोग, तो अगर आप एक डॉलर फी बंदा लगा लें आप या ना, आप ये देखें एक साल का खर्चा उन यतीमों का आप देखें, बिल्कुल देखें एक डॉलर, सिर्फ एक डॉलर, इससे कोई ज्यादा नहीं मतलब। मैं आपको ये कह रहा था कि वो इंतजाम माशाल्लाह उनके, देखें सफाई, जहां पे सफाई की बात की थी वहां पे अगर 4 करोड़ बंदा है, एक रोटी एक टाइम की खाए, 3 रोटियां 3 टाइम की खाएं, तो कितनी रोटियां, कितने करोड़ रोटी बनती है उनके दिन में, कहां से आ रहा है, कहां से पूरा हो रहा है, ये मैं तो कहता हूं ये मौजजा है, इस पे तो मतलब एक जिंदा मौजजा है आपका, आप वहां पे जाके देख लेंगे जहां पे आपको हर चीज मिलेगी, कभी ये नहीं मिलेगा कि यहाँ पे चीज खत्म हो गई है, बल्कि आपको वो भी मिलता है जो आपने पूरा साल नहीं खाया, नहीं खाया था, ये सबसे बड़ी बात। मैंने तो वो लंगर वहां पे देखा है कि जिस तरीके से वो लोग, और वो अल्लाह ताला उनको उनकी तौफीकत में इजाफा फरमाए, दुनिया हैरान है इस बात पे, इसी तरह मतलब मुझसे सवाल किए लोगों ने कि वो उनको कहां से पता। अच्छा यहाँ पे मैं एक और मैसेज जरूर देना चाहूंगा जो मैंने इस दफा वहां पे बात देखी है, गो ये बात जो है ना अच्छी नहीं है लेकिन ये होता है, कुछ ऐसे दिहाड़ीदार भी ऐसे आ जाते हैं जो हमारे सादा लोग मोमिनीन जाते हैं ज़ियारत करने के लिए, उनका नाजायज फायदा उठाते हैं, कुछ ऐसे मैंने ग्रुप लीडर देखे हैं कि जो वहां पे ज़ायरीन को छोड़ के भाग गए। जी हाँ, कल तक ये बड़ा इशू बना हुआ था वहाँ पे, मतलब है कि पिछले 2-3 दिन से बहुत सारे ज़ायरीन बगदाद एयरपोर्ट पे फंसे हुए थे और उनका आज अल्लाह का शुक्र है कि उनका मसला सॉल्व हो गया। वो टूर ऑपरेटर्स जो हैं, ये ना सिर्फ यहाँ पे हो रहा है बल्कि वो टूर ऑपरेटर जो हज उमरा में लोगों को लेके जाते हैं वहाँ पे भी कम अज़ कम मेरा पैगाम ये है कि कम अज़ कम हम उन लोगों को मुंतखब करें, 2-4 पैसे अगर ज़्यादा हो जाते हैं वो दे लें, उसका इशू नहीं है, लेकिन कम से कम आपकी ज़ारात तो डिस्टर्ब नहीं होंगी, आप कम से कम ले के एक ऐसे बंदे को चुने जो कल को आपको वहाँ पे जाके पहुँच के जलील ना करे। हम ये बता रहे हैं हमारे खाना खाते हुए, रात का खाना खाते हुए तकरीबन हमारा 300-100 बंदों का काफिला था, होटल में कुछ लोग आए, अहबाब आए, उन्होंने कहा 84 पाकिस्तानी ज़ायरीन स्टक हैं, उनका ग्रुप लीडर चला गया, उनके पास खाने के लिए पैसे नहीं, ठीक है, अब खाना चलें, अरबाइन के दिनों में तो मौजूद था लेकिन आफ्टर अरबाइन वो जो चीज़ें हैं वो फिर वो जो मौकब लगे होते हैं वो क्लोज होते जाते हैं और फिर वो इसी तरीके से होता है कि आपने दे दिया मैंने दे दिया, जिसने को ज़ाती हैसियत में वो जो सबील लगानी है वो लगाई, अब उनका कौन मदावा करे। ये अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे लोग मौजूद हैं, ये नहीं कि नहीं मौजूद, वो चले भी गए अपने घरों को, वहाँ से ही मतलब वो जब हमारे पास आए वहाँ से ही लोगों ने वो सॉर्ट आउट कर दिया, लेकिन चीज़ ये है कि आप जो अपना ज़्यादा रहा है एक तो अपने पास भी रखें और दूसरा अपने जो बंदा है वो कोई ऐसा शरीफ इंसान चुने जो मादियत के पीछे ना भागे और ये ना हो कि आपको बीच सफ़र में छोड़ के आपकी ज़्यारतें भी ख़राब हों। और दूसरा ये है कि हमें वो दोबारा उस बात पे आऊँगा कि अगर इस ज़्यारात को कबूल करवाना है और इसमें इसकी खुद महसूस करना है कि कबूल हुई नहीं हुई, अपने आप को वहाँ पर बदल के आएँ। मैंने वहाँ पे मतलब लोग जो हैं वो कसरत से हम लोग गालियाँ देते हैं, जबकि मौला का फरमान है कि एक जो आम हवाले से भी गाली तुम देते हो मजाक में भी, तुम कब्र का एक बिच्छू बना रहे हो,
اپنی قبر کے بچھو نہ بنائیں، اسی کے ساتھ ساتھ تزکیہ نفس کریں، اپنے نفس کے اندر وہ خود چینجنگ لے کے آئیں، دین مانگیں، دین شناسی مانگیں، وہ جو عقیدہ ہے نا، جو آپ عقیدہ اپنا آپ کے پاس موجود ہے، وہ اس عقیدے پہ تقویت مانگیں، ان کی معرفت مانگیں وہاں پہ جا کے. اور جب یہ مانگیں گے نا آپ، تو آپ یہ دیکھیں کہ آپ کی وہ جو ارتقائی سفر ہے نا دین کو، دین فہمی کا، وہ کس درجہ بدرجہ اوپر جاتا ہے. میں پروگرام کے اختتام کی طرف ہم جا رہے ہیں دیر بھائی، اور میں چاہوں گا کہ مومنین کو اگر آپ کوئی، میں یہی میسج دینا چاہوں گا جی، اور ایک چیز جو میں گزارش کرنا چاہوں گا آپ سے، آپ نے میسج میں یہ چیز بھی کہ میرے بہت سارے ایسے بہن بھائی وہ سادہ مزاج لوگ ہیں جو سنت الجماعت یا دوسرے مسالے کے، وہ لوگ یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ یہ شاید کوئی شیعہ ایونٹ ہے. خدا را اس کو شیعہ ایونٹ نہ جی ہاں، یہ شیعہ ایونٹ نہیں ہے، یہ تمام امت مسلمہ یہاں پہ اکٹھی ہے. اور بلکہ میں نے تو وہاں پہ وہ لوگ بھی آتے دیکھے ہیں جن کا اسلام کے ساتھ یا کسی بھی دین کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، جو دہریے ہیں، میں نے وہ بھی آتے دیکھے ہیں. یا ہند پرامن آتے ہیں، مطلب یہ لوگ کردار، جب ان ہستیوں نے اپنا کردار چھوڑا ہے. میں دوبارہ اگر ایک منٹ ہے تو میں ایک واقعہ کوٹ کرتا جاؤں. ہم شام میں ایک جگہ موجود تھے، سیدہ زینب سلام اللہ علیہ سے سیدہ رقیہ، ہم لوگ جا رہے تھے، ٹیکسی میں بیٹھے تو سامنے ایک سید کی تصویر لگی ہوئی تھی. تو ہم ویسے ہی مطلب بینگ اے شیعہ، ہم لوگ، ہم نے کہا، میں نے پوچھا، میں نے کہا شیعہ؟ اس نے کہا نہیں نہیں میں تو شیعہ نہیں ہوں، میں دہری ہوں. میں نے کہا دہری ہو تو یہ بندہ تمہاری گاڑی میں کیا کر رہا ہے؟ اس نے کہا یہ عربوں کی غیرت کا نام ہے، میں مسلمان نہیں ہوں، لیکن اس بندے نے اپنے کردار سے یہ ثابت کیا کہ ہماری غیرت کا نام ہے. اور جب بھی اس نے شام سے کسی کو بلایا تو مجھے افسوس ہوگا مجھ سے پہلے کوئی نکل جائے. یہ کردار ہے، جب آپ ہم ایسے کردار چھوڑیں گے تو جتنی قومیں ہیں وہ چاہے جس اپنے اپنے اس مسلک پہ بھی ہوں گی وہ کھینچی چلے آئیں گی. اور جو حسینیت ہے وہ سب کے لیے ہے، وہ کسی مسلک کے لیے نہیں. ہم نے وہاں پہ غیر مسلموں کو شفا پاتے ہوئے دیکھا، سب لوگ آتے ہیں. اور میرا میسج سب سے یہی ہے، تمام جتنے میرے اس وقت ناظرین سن رہے ہیں، کہ وہاں پہ جا کے جہاں پہ سب کچھ مانگتے ہیں، ایک چیز ضرور مانگیں کہ یا اللہ بے کہ حسین علیہ السلام ہم سب کی آخرت خیر ہو. چونکہ وہ سب سے جو ہے وہ مشکل مرحلہ ہے کہ انسان اپنی ساری چیزیں مانگ لیتا ہے دنیا کی، لیکن آخرت کو بھول جاتا ہے. وہ جو جان کنی کا عالم ہے نا، وہ سب سے مشکل ہے. اس وقت انسان کا وہ جو وار ہوتا ہے نا، اس کا شیطان کا، وہ سب سے سخت وار ہے. اور اگر ساری زندگی آپ نے عبادت کی ہے، ساری زندگی آپ اس میں رہیں، اور عین اس ٹائم پہ آپ اس کے اس میں آگے بہکاوے میں، تو وہ ساری اس ٹائم پہ وہ اپنی آخرت کو خیر مانگیں. اور انشاءاللہ خدا آپ سب کو زیارت جو ہے نا اس کی روح کو سمجھنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. بہت شکریہ ظہیر بھائی، آپ سب کا بھی بہت شکریہ جنہوں نے مجھے جوائن کیا آج کے اس پروگرام میں. میں ایک بار پھر اپنے ان تمام چینلز مالکان، جو پاکستانی چینل یا جو مسلم ممالک کے چینل ہیں، میں آپ سے گزارش کروں گا کہ خدا را اس ایونٹ کو بھرپور کوریج دیں. عراقی گورنمنٹ سے بھی ہم التماس کریں گے کہ آپ میڈیا کے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، ان کو میڈیا کے ویزے ایشو کیے جائیں، اور ایسے ایونٹس پہ، وہ چاہے عاشور کا ایونٹ ہو یا اربعین کا ایونٹ ہو، اس پہ میڈیا کے لوگوں کو زیادہ سے زیادہ کوریج کا موقع ملنا چاہیے، تاکہ پوری دنیا میں یہ پیغام جا سکے کہ ہم مسلمان محمد والے محمد سے پیار کرنے والے ہیں. ہم سب ایک ہیں. وہاں پہ امام حسین علیہ السلام کی کریم ذات کے سامنے جب ہم کھڑے ہوتے ہیں کندھے سے کندھا ملا کے، تو ہم صرف محمد والے محمد سے محبت کرنے والے ہوتے ہیں. وہاں پہ شیعہ سنی کی تفریق نہیں ہونی چاہیے. اور جو انٹرنیشنل میڈیا ہے، وہ جب آپ مسلم ممالک کے چینل یہ سب کچھ دکھائیں گے، تو میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ انٹرنیشنل میڈیا مجبور ہو جائے گا، کیونکہ ظاہر ہے ان سے بھی ان کی کمیونٹی جو ہے وہ یہی ڈیمانڈ کرے گی. اگر ہم ہندوستان میں 12 سال بعد کمبھ کا میلہ لگتا ہے، اگر ہم اس کی کوریج پوری دنیا میں دکھا سکتے ہیں، تو یہ تو ہر سال ملین اور ملین، اتنا بڑا ایونٹ دنیا میں کوئی نہیں ہے، اس کی کوریج نہ کرنا میں سمجھتا ہوں کہ یہ صحافت کے نام پہ اور میڈیا کی یہ بد دھیانتی ہوگی. آپ سب کا بہت شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ نگہبان.